गुड मॉर्निंग। मे आई प्लीज रिक्वेस्ट द पार्टिसिपेंट्स टू प्लीज कीप योर मोबाइल इन साइलेंट मोड। So we are ready to go live or there is any delay? Hello? Yes.
नमस्कार, वी विल बी स्टार्टिंग इन नेक्स्ट 5 मिनट्स. या इट्स लाइकली सर. श्योर.
आ जाइए प्लीज, आगे आ जाइए।
once said, "All of India lies in its villages." Inspired by these words and taking his legacy forward, Unnat Bharat Abhiyan aims to transform the rural development process by connecting knowledge institutions to rural India. The main purpose is, there's a lot of research happening in academic institutions. There is a lot of knowledge that is getting generated in academia. The question is, how do we connect it to the local problems? How do we use this knowledge to solve the problems? And India still lives in its villages. A large section of the population live in the villages. So can we apply this knowledge and make the life better in the rural areas so that the migration that we see from rural to urban areas will also reduce? The rural areas will also become self-sufficient in terms of their requirements. IIT Delhi, being the National Coordinating Institute, is responsible to manage the large UBA network of more than 45 regional coordinating institutes, 13 subject expert groups, 2,614 participating institutes, covering 29 states and 7 union territories. Supporting us through our journey, AICTE and UGC have been instrumental in making this program a success. It is very gratifying that a program which was envisaged as a project in IIT Delhi in 2014 now has become a major program of the Government of India, Ministry of Education, as Unnat Bharat Abhiyan. That how higher educational institutions in the country help rural development, help our villages, and utilize the youth, the student of the higher educational institution, as well as faculty members of these institutions. When we started in 2015, something worked around at that time, it started with just IIT Delhi as one institution. And today, like 5 years down the lane, we have a network of about more than 2,600 plus higher education institute working for Unnat Bharat Abhiyan. And to coordinate this massive network, we have about 45 regional coordinating institutes. And these regional coordinating institutes are stretched across the length and breadth of the country. There is certainly one RCI, as we call the regional coordinating institutes, is there in each state. And in bigger states like Maharashtra and Uttar Pradesh, we have even 3 and 4 RCIs that are working there. Every academic institute adopts a cluster of 5 villages and uses their technical knowledge to empower rural areas in these 5 broad themes: organic farming, water management, renewable energy, artisans, industries and livelihood, and basic amenities. You see, when we talk about academic institutions, their relationship with the society, with the community, is very, very important. When we talk about the academic curriculum, when we talk about R&D design, until unless they are oriented towards solving the issues of community, a community don't actually own such institutions. So this is very, very important. And when this Unnat Bharat Abhiyan started, the whole concept of the Unnat Bharat Abhiyan was based on this concept that it is a high time when these institutions should pay back to the society, should pay back to the community. Having adopted more than 14,000 villages, Unnat Bharat Abhiyan is steadily bringing a change in rural areas, creating numerous success stories along the way. Unnat Bharat Abhiyan, a flagship program of the Ministry of Education, has completed 5 years. In this journey, a lot of work has been done by higher educational institutions, faculty members, and students, with the hope and effort that it will address challenges of people living in rural areas with the use of technology, which will make our villages self-sufficient and sustainable. Gandhiji once said, "The soul of India lies in its villages." Inspired by these words and taking his legacy forward, Unnat Bharat Abhiyan aims to transform the rural development process by connecting knowledge institutions to rural India. The main purpose is, there's a lot of research happening in academic institutions. There is a lot of knowledge that is getting generated in academia. The question is, how do we connect it to the local problems? How do we use this knowledge
to solve the problems. And India still lives in its villages. A large section of the population live in the villages. So can we apply this knowledge and make the life better in the rural areas so that the migration that we see from rural to urban areas will also reduce. The rural areas will also become self-sufficient in terms of their requirements. IIT Delhi, being the National Coordinating Institute, is responsible to manage the large UBA network of more than 45 regional coordinating institutes, 13 subject expert groups, 2,614 participating institutes, covering 29 states and 7 union territories. Supporting us through our journey, AICTE and UGC have been instrumental in making this program a success. It is very gratifying that a program which was envisaged as a project in IIT Delhi in 2014 now has become a major program of the Government of India, Ministry of Education, as Unnat Bharat Abhiyan. That how higher educational institutions in the country help rural development, help our villages, and utilize the youth, the student of the higher educational institution, as well as faculty members of these institutions. When we started in 2015, Santosh, what around at that time, it started with just IIT Delhi as one institution. And today, like 5 years down the lane, we have a network of about more than 2,600 plus higher education institute working for Unnat Bharat Abhiyan. And to coordinate this massive network, we have about 45 regional coordinating institutes. And these regional coordinating institutes are stretched across the length and breadth of the country. There is certainly one RCA, as we call the regional coordinating institutes, is there in each state. And in bigger states like Maharashtra and Uttar Pradesh, we have even 3 and 4 RCAs that are working there. Every academic institute adopts a cluster of 5 villages and uses their technical knowledge to empower rural areas in these 5 broad themes: organic farming, water management, renewable energy, artisans, industries and livelihood, and basic amenities. You see, when we talk about academic institutions, their relationship with the society, with the community, is very, very important. When we talk about the academic curriculum, when we talk about R&D design, until and unless they are oriented towards solving the issues of community, community don't Our honorable guest has arrived. This is very, very important. And when this Unnat Bharat Abhiyan started, the whole concept of the Unnat Bharat Abhiyan was based on this concept that it is a high time when these institutions should pay back to the society, should pay back to the community. Having adopted more than 14,000 villages, Unnat Bharat Abhiyan is steadily bringing a change in rural areas, creating numerous success stories along the way. I just want to inform that our honorable guests have arrived in the auditorium. Unnat Bharat Abhiyan, a flagship program of the Ministry of Education, has completed 5 years. In this journey, a lot of work has been done by... Request to please stop this video. Thank you. Thank you very much. Namaskar. Namaskar. On the behalf of Director and Staff of CSR ISBT, it is my proud privilege to welcome the chief guest, Dr. Shashi Kumar Dhiman, Vice Chancellor, Himachal Pradesh Technical University, Hamirpur, Himachal Pradesh, guest of honor, Shreen Ramdas, National Secretary, Vijnana Bharati, New Delhi, Professor A.M. Aravani, Director, NIT Raipur, which is one of the Unnat Bharat Abhiyan Regional Coordinating Institute in the country, Professor Vivek Kumar, National Co-Coordinator, Unnat Bharat Abhiyan, IIT Delhi, who is present in this meeting through online mode. We also welcome Dr. Ajay Saini, Assistant Professor, IIT Delhi, who is associated with the Unnat Bharat Abhiyan. We welcome Professor Ranjana Agarwal, Director, CSIR, National Institute of Science Communication and Policy Research, that is CSIR NISPR, New Delhi. We welcome
60 plus participants in this program. Many of them have come and others are likely to join soon. These participants are from 48 institutes from all over the country. We also welcome the scientists and staff of CSIR NISPR and all those who are present in this auditorium or joined through online mode. Ladies and gentlemen, today we are here for the inaugural session for the two-day technology demonstration and networking meet being organized by CSIR NISPR, Unnat Bharat Abhiyan, and VIVA at our institute CSIR IHVT Palampur, with aim to showcase CSIR IHVT technologies for rural livelihood promotion. At the outset, before beginning the program, I think we will have a national BVL Sanskhan Gaan. And before that, I request our director to please welcome our honored guest with special plant. These special plants are air purifying plants. Plant to Sri Dr. Shashi Kumar Dhiman, Chief Guest. Plant to Sri Praveen Ramdas, the guest of honor. Plant to Professor A.M. Ravani, Director, NIT Raipur. Plant to Dr. Ajay Saini, Assistant Professor, on other side, sir. Ajay Saini, Assistant Professor, IIT Delhi. And then plant to Professor Ranjana Agarwal, Director, CSIR NISPR, New Delhi. Sir Vivek Kumar online, we can welcome him only with folded hand. Thank you, sir. Thank you, sir. As per our tradition, we will have Sansthan Gaan. May I request the audience please to rise for the Sansthan Gaan? हिमालय हम तेरे हैं प्रबुद्ध अन्वेषी हे हिमालय हम तेरे हैं प्रबुद्ध अन्वेषी जैव संपदा को तेरी सुरक्षित करते जाएंगे सुरक्षित करते जाएंगे हिम आंचल से तेरे बिखर दिखलाएंगे ज्ञान से अज्ञान के हम मिटाते जाएंगे औद्योगिकी से देश को स्वावलंबी बनाएंगे अनुसंधान से जग में अर्थ विकास कराएंगे
मातृभूमि की भव्यता से बढ़ाएंगे। हो समर्पित हम सभी जन उत्थान कराएंगे, जन उत्थान कराएंगे। Thank you. Now I request our honor guest, Dr. Shashi Dhiman, Dr. Parveen Ramdas, Professor A.M. Ravani, Director Nishpad, Professor Ranjana Agarwal, and our Director, Dr. Sanjay Kumar, to please come to the dais. Thank you. Just giving the brief background of the program. CSIR NISPAR, Unnat Bharat Abhiyan, and Vijnana Bharati, that is VIVA, have jointly undertaken an initiative for dissemination of CSIR technology with a purpose for creating livelihood opportunities in the rural areas, particularly in this post-COVID period. They have developed linkage with other stakeholders all over the country and have organized several events towards meeting the objective. As a part of this initiative, CSIR NISPAR, Unnat Bharat Abhiyan, and Vigyan Bharati, as well as CSIR ICT Palmpur, are jointly organizing these 2 days demonstration and business network meet on 29 and 30, that is today and tomorrow, at the institute with objective of showcasing and demonstrating their ICT rural technology benefit of the interested stakeholders. With this brief background, now we will proceed further. And now the honorable guest will be felicitated. So may I request our director, Dr. Sanjay Kumar, to please honor. May I request the chief guest to please come forward, Dr. Dhiman. It will be a better view for the audience, please. Dr. Sanjay, to please honor Dr. Dhiman, chief guest, with Himachali cap, shawl, and our institute's product, sir. Thank you, sir. Now, I again request our director, Dr. Sanjay Kumar, to please honor director, CSIR NISPAR, Professor Ranjana Agarwal. With Himachali cap. And issued product. Thank you, sir. Director Nishpad, please be here. I request Director Nishpad, Dr. Ranjana Agarwal, to please honor Sri Parveen Ramdas, the guest of honor.
with Himachali CAP. All. And issue of product. Thank you, madam. Again, I request Dr. Agrawal, Ranjan Agrawal, to please honor Professor A.M. Ravani. Director, NIT Raipur. With the issue of product. Thank you, Dr. Ravani. Again, I request Professor Ranjana Agrawal to please honor our director, Dr. Sanjay Kumar. They want to honor you on the behalf of Viva and the UVA, and of course, CSI and NISPR. It is their wish to honor you also, sir. Himachal Shawl. And his own product. I think first time you are taking these things from institute, sir. Thank you, sir. Before I invite the distinguished speakers to deliver their talk, may I please invite our director, Dr. Sanjay Kumar, for his welcome address, please. डॉक्टर शशि धीमान जी जो कुलपति हैं हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी हमीरपुर से और आज के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि हैं श्री प्रवीण रामदास जी जो राष्ट्रीय सचिव हैं विज्ञान भारती के और आज के समारोह के गेस्ट ऑफ ऑनर हैं प्रोफेसर ए.एम. रवानी जी जो निदेशक हैं एनआईटी रायपुर से और जैसा डॉक्टर सूद ने बताया इस कार्यक्रम के काफी महत्वपूर्ण सदस्य हैं मैडम रंजना अग्रवाल जी हमारे सिस्टर इंस्टीट्यूट सीएसआई निस्कर की निदेशक हैं और मैडम अब तक हम लोग सिस्टर इंस्टीट्यूट बोलते थे लेकिन हमेशा मेल डायरेक्टर्स होते थे तो पहली बार आप जस्टिफाई कर रहे हैं कि आप हमारे सिस्टर इंस्टीट्यूट से हैं आपका बहुत बहुत स्वागत है प्रोफेसर विवेक कुमार जी जो राष्ट्रीय समन्वयक हैं उन्नत भारत अभियान आईआईटी दिल्ली से जो ऑनलाइन माध्यम से हमारे बीच हैं एवं सभाकार में उपस्थित हमारे गणमान्य हितधारक स्टेक होल्डर्स आईआईटी दिल्ली से आए हुए हमारे अतिथि इवन हमीरपुर से आए हुए हमारे डॉक्टर राणा जी आज की ये जो दो दिवसीय प्रौद्योगिक प्रदर्शन और नेटवर्किंग मीट जो है जो कि सीएसआर निस्पर उन्नत भारत अभियान और विज्ञान भारती द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित की गई है उसमें संस्थान की ओर से और मेरी अपनी ओर से मैं कहूँगा कि इस ईश्वरी आभा प्रदेश हिमाचल प्रदेश में स्थित हिमालय जैव संपदा प्रौद्योगिकी संस्थान में आप सभी का हृदय से स्वागत है मैं बहुत आभारी हूँ उन्नत भारत अभियान का
विज्ञान भारती का, CSIR निस्पर का, जिन्होंने इस ऐतिहासिक सोच को जन्म दिया कि ग्रामीण एवं अन्य समाज के वर्गों की आजीविका हेतु CSIR की प्रौद्योगिकियों को अपने हितधारकों तक पहुंचाई जाए, अपने स्टेक होल्डर्स तक पहुंचाई जाए, ये बहुत आवश्यक चीज है। और उसमें भी IHBT द्वारा विकसित प्रौद्योगिकियों को अपने हितधारकों तक, अपने जितने भी हितधारक हैं उनको पहुंचाने का जो बीड़ा उठाया है इन तीनों संस्थाओं ने, मैं समझता हूं कि बड़ा श्रेष्ठ कार्य है। और इसमें महत्वपूर्ण ये है कि ये सोच तक सीमित नहीं रही है, बल्कि इन्होंने इस सोच को एक क्रिया के रूप में कार्यान्वित किया, वरना अधिकतर कुछ चीजें सोच के रूप में रह जाती हैं और आगे नहीं जाती हैं। और इन चीजों के लिए ये जो समाज है ये सदैव ऋणी रहेगा। मैं आप सब लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि हम सब प्रयासरत रहते हैं कि संस्थान में ऐसी टेक्नोलॉजीज को, ऐसी प्रौद्योगिकियों को हम जन्म दें जिसकी समाज को आवश्यकता है, जिससे देश हमारा आत्मनिर्भर हो सके, और साथ ही साथ प्रौद्योगिकी ऐसी हो जो आर्थिक रूप से व्यवहार्य हो। अगर आर्थिक रूप से प्रौद्योगिकी व्यवहारी नहीं होगी तो मैं समझता नहीं हूँ कि उसका कुछ फायदा हमारा समाज उठा पाएगा। मैं आपको कुछ उदाहरण देना चाहता हूँ। जब हमने इस संस्थान में काम करना शुरू किया तो हमारे पास कुछ चीज़ें होती थी, और मैं आप लोगों से ये बात साझा करना चाहता हूँ कि पिछले 5-6 वर्षों में हमने करीब 63 प्रौद्योगिकियों को जन्म दिया, और जो 63 जो हमने टेक्नोलॉजीज बनाई वो ऐसी नहीं बनाई कि वो शेल्फ में रखी रहें। बनने के 2 महीने के अंदर अंदर, और कई बार तो टेक्नोलॉजी बनती जाती थी और वो हमारे स्टेक होल्डर या जो हमारे हितधारक थे वो उसको साथ ही साथ लेते चले जाते थे और उत्पाद बना के बाजार में उपलब्ध कराते थे, वो ज़्यादा ज़रूरी। हमने करीब 650 MOUs के ऊपर साक्षर किए पिछले 4-5 सालों में, और उसमें हमारे जितने हितधारक थे वो ग्रामीण किसानों से लेकर, स्टार्टअप से लेकर, हमारे जो इंडस्ट्रियल पार्टनर्स थे वो सब उनमें शामिल थे, कई सारे संस्थान भी उसमें शामिल थे। मैं आपको छोटा सा उदाहरण बताता हूँ हिमाचल के परिप्रेक्ष्य में। जब मैं यहाँ पे किसानों से मिलने गया, हमने किसानों के साथ सीधे वार्तालाप किया अलग अलग पंचायतों में जाके कि उनकी क्या समस्याएं हैं। तो किसान हमें अपने खेतों में ले जाते थे कि देखिए सर हमारे पास कितने हेक्टेयर जमीन है, सारी खाली पड़ी है। हमने कहा वजह क्या है? कहते हैं जी बंदर आते हैं खराब करके चले जाते हैं, रात को जंगली सुअर आते हैं खराब करके चले जाते हैं, नील गाय आती है वो खराब करके चली जाती है। और उससे भी बड़ी बात आप देखिए इसका दूसरा पक्ष भी है। एक तो किसानों को कुछ अपनी ज़मीन से फ़ायदा नहीं मिल रहा, दूसरा पक्ष ये है कि जब बारिश आती है तो वही ज़मीन बह के चली जाती है। तो हमने किसानों से कहा कि आप ऐसी अगर फसल लगाएं जिसको ये जंगली जानवर ख़राब ना करें, जिसकी मार्केट में ज़रूरत है, तो शायद आपको कुछ मुनाफा हो। तो हमने उनको एक जंगली गेंदा कहते थे, अब तो हम उसको एरोमेटिक गेंदा कहते हैं, सुगंधी गेंदे के नाम से आजकल जाना जाता है वो। हमने कहा आप उसकी फसल लगाइए और आप ये देखिए जिस ज़मीन से किसान को कुछ नहीं मिलता था उस ज़मीन से किसान करीब 1 हेक्टेयर से 1.5 से 1.5 लाख रुपये कमाना शुरू कर दिया। पैसा तो आया, पैसे के साथ साथ आप वातावरण का फायदा देखिए कि जमीन का कटाव बंद हो गया और जो जमीन सूखी थी वो हरी भरी हो गई, तो प्रदेश को ऑक्सीजन की मात्रा भी थोड़ी ज्यादा मिलने लगी। तो इन चीजों का एनवायरमेंटल बेनिफिट भी है, वातावरणीय फायदा भी होता है।
ऐसी बात नहीं है। तो इस समय हमारे साथ करीब 3000 किसान जुड़े हुए हैं जो हमारे साथ इन क्रॉप्स के साथ हैं, जो जिसको हम एरोमा मिशन कहते हैं। एरोमा मिशन का मतलब है कि हम उनको ऐसी क्रॉप देते हैं जिससे तेल से सुगंध आए और उसका प्रयोग परफ्यूमरी में, कोल्ड ड्रिंक्स में, खाद्य पदार्थों में काफ़ी होता है, तो इसकी डिमांड बहुत है। उसी तरीके से हमने फ्लोरिकल्चर मिशन को आगे बढ़ाया। आप देखिए, जब दिल्ली में कोई फूल नहीं होता, जमीनी जगहों पे कोई पैदावार नहीं होती, तो हिमाचल के अंदर और पहाड़ी क्षेत्रों में फूल पैदा हो, तो जो देश की जरूरत है फूलों की, वो हमारा जो हिमाचली क्षेत्र है, हिमालयी क्षेत्र है, वो पूरा करता है। ये बहुत बड़ी बात है। अदरवाइज आप देखें, हम नीदरलैंड से और बाहरी देशों से करीब 1100 करोड़ रुपए के फूल ही फूल मंगवाते हैं। आपने सुना होगा कश्मीर के अंदर ट्यूलिप गार्डन बड़ा प्रसिद्ध है, और जो भी ट्यूलिप गार्डन है, जो भी ट्यूलिप है, सारे नीदरलैंड से आते हैं। हमारे देश में एक भी उसका बल्ब पैदा नहीं होता, ये अफसोस की बात नहीं है। और ट्यूलिप सिर्फ 7 दिन पैदा होता है, 7 दिन के लिए हम 15 करोड़ के बल्ब हर साल नीदरलैंड से बनाते हैं। तो हमें बड़ा दुख होता था कि हम अपने देश का इतना पैसा सिर्फ 4 दिन की ट्यूलिप देखने के लिए लगाते हैं। तो हमने कहा, हमारे पास लाहौल स्पीति है, लद्दाख है, हमने उन क्षेत्रों में प्रयोग किया और वहाँ पे हमारे बड़े अच्छे बल्ब होने लगे। और हमने करीब कई हज़ार बल्ब पिछले साल पैदा किए लाहौल में और पालमपुर में लगाया, और करीब 1 महीना हमारा ट्यूलिप गार्डन रहा यहाँ पे, और उसने जितने भी अगल बगल के क्षेत्रों के जितने भी टूरिस्ट थे वो सब पालमपुर में आने शुरू हो गए। और जम्मू कश्मीर से पहले हिमाचल में ट्यूलिप की गार्डन की शुरुआत हो गई और लोगों ने इसको बहुत सराहा। अब CSIR होने के नाते हम ये चाहते थे कि हमारी टेक्नोलॉजी इंडिजिनसली प्रोड्यूस हो, और हमने प्रोड्यूस करी। तो मैं देखता हूँ कि संभावनाएं बहुत हैं। हमारा लाहौल स्पीति का क्षेत्र कोल्ड डेजर्ट एरिया कहलाता है, शीत मरुस्थल, वहाँ पे आप दूर दूर तक देखें कोई पैदावार नहीं होती है। अब आप संसार में देखें, जैसे आप ईरान को देखिए, अफगानिस्तान को देखिए, वहाँ पे हींग बड़ा पैदा होता है। हम हींग इतना खाते हैं, हमारे देश में हींग नहीं पैदा होता था। तो हमने कहा क्यों ना हींग को अपने देश में लाया जाए। तो हमारे वैज्ञानिकों ने बड़ा अथक प्रयास किया, और आज असलियत ये है कि हींग हमारे देश में, अब लाहौल के अंदर आप जाके देखिए हींग की फसल लहला रही है, और 1-2 सालों के अंदर आपको हींग सारा हमारे देश से मिलना शुरू हो जाएगा। अभी हमारे कुछ एक्सपर्ट्स आए थे, उन्होंने कहा, उनको ये कन्फ्यूजन था कि हींग क्या पौधे से होता है, उन्होंने उनको ये था कि शायद किसी चट्टान से निकलता है। तो हम उनको ले गए लाहौल स्पीति, और उन्होंने जब उस पेड़ की जड़ से हींग को छूके और खुशबू सूंघ के देखी, कहते ऐसा हींग तो हमने अपनी रसोई में भी नहीं खाया था। तो ये खासियत है हमारे इस प्रदेश की। हम जब इसको कहते हैं ना ईश्वरीय आभा प्रदेश, वो इसको हम इसीलिए नहीं कहते कि यहाँ पे सिर्फ शिव जी के नाम से प्रसिद्ध है कि यहाँ पे जगह जगह, बल्कि हम इसलिए भी कहते हैं कि हमारी ज़रूरतें, मानव की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए इस क्षेत्र में अपार संभावनाएं हैं। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण और देना चाहूँगा। आप ये देखें कि दालचीनी हम हर घर में प्रयोग करते हैं, और जब कोविड आया तो कहते हैं कि काढ़े में आप दालचीनी उबाल उबाल के पीजिए। अब आप मार्केट में देखें दालचीनी बड़ी है, और अगर आप उसकी स्टेटिस्टिक्स देखें, 45,000 टन दालचीनी हमारे देश में चीन, वियतनाम, नेपाल, ऐसे ऐसे देश से आती है, और हम बड़े गर्व के साथ कहते हैं कि दालचीनी केरल में बहुत होती है। लेकिन असलियत ये नहीं है, हमारे देश में आज के दिन भी दालचीनी सारी विदेश से आती है, और वो दालचीनी आती है जो असली दालचीनी नहीं है। आप देखें बड़ी मोटी सी अजीब से रंग की दालचीनी आती है, जो हमारे गुर्दे को, हमारे यकृत को, हमारे लीवर और किडनी को प्रभावित करती है। उसके अंदर एक कंपाउंड होता है क्यूमेरिन, जो बहुत ज़्यादा मात्रा में, जो हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। आपने कभी श्रीलंका की दालचीनी देखी, इतनी पतली होती है, इतनी अच्छी सुगंध होती है, वो दालचीनी अच्छी होती है। तो हमने ये प्रण किया कि हम असली दालचीनी को अपने प्रदेश में क्यों ना बढ़ाए।
लोगों ने कहा जी हिमाचल में कहाँ दालचीनी हो, तो केरल में होती है दालचीनी। हमने कहा अच्छा, अब आप देखिए संयोगवश हमारा जो निचला क्षेत्र है हिमाचल का, जहाँ पे पोंग डैम है, बाकी डैम्स हैं, वो सारा इलाका ऐसा है जैसा केरल का इलाका है। और हमने करीब 50,000 पेड़ वहाँ लगाए और बहुत अच्छे काम कर रहे हैं। अब वो आप देखें बजट स्पीच में हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी की, उसके अंदर उन्होंने ये बात उल्लेख करी है कि हिमाचल के अंदर IHBT के सौजन्य से हम दालचीनी की खेती करेंगे। पिछले साल उन्होंने हींग और केसर के बारे में लिखा था, इस साल उन्होंने दालचीनी के बारे में जिक्र किया। तो मैं ये देखता हूँ कि संभावनाएं बहुत हैं, हमारे किसान बड़ा कुछ करना चाहते हैं, हमारे जो उद्योग में आते हैं, जो नव उद्योग में जो स्टार्टअप जिनको हम कहते हैं, वो बड़ा कुछ करना चाहते हैं। हमारे पास करीब अभी 48 स्टार्टअप्स हमारे साथ जुड़ चुके हैं और उनके प्रोडक्ट मार्केट में, देखिए आप हिम स्टीविया देखिए मार्केट में मिलेगा, हमारे कुकीज़ हैं मार्केट में मिलेंगे, कई सारे ऐसे प्रोडक्ट आपको मार्केट में मिलेंगे जो हमारे स्टार्टअप ने बनाए। और इतनी अपार संभावनाएं हमारे जैसे संस्थान और कई ऐसे संस्थान हमारे जो युवा हैं, हमारे जो समाज है, उसको सुदृढ़ कर सकते हैं। और इस चीज़ को मैं पूरी तरीके से मानता हूँ और पूरा प्रयास करता हूँ कि हमारी जितनी भी टेक्नोलॉजीज हैं वो सोसाइटी के काम आएँ और सोसाइटी तक आए, ये मेरा हमेशा से प्रयास रहा है। मैं समझता हूँ कि आज का जो सेशन है और इसके बाद हमारे जितने हितधारक, गणमान्य हितधारक जो हमारे सभागार में उपस्थित हैं, इस कार्यक्रम के पश्चात संस्थान से फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे और उनका यहाँ पे आगमन बड़ा फलदायक रहेगा, ऐसा मैं सिर्फ मानता नहीं हूँ, मुझे पूरा विश्वास है। हमारी जो पूरी टीम है सदैव आपके साथ रहेगी। इसकी दो अप्रोचेस हो सकती हैं, एक तो जो हमारे पास टेक्नोलॉजीज हैं उसको ये यूज़ करें, दूसरा अगर ये कोई टेक्नोलॉजी डेवलप करवाना चाहते हैं तो हमें बड़ी खुशी होगी और हम उनके साथ मिलके काम करना चाहेंगे। तो आप ये ना सोचें कि जो हमारे पास है सिर्फ हम वही आपको देंगे, बल्कि आपकी कुछ समस्याएं हैं, आपके क्षेत्र की समस्याएं हैं, जब तक हम वहां तक नहीं पहुंचेंगे शायद हमारा भी मतलब हल नहीं होगा। आपको अंत में मैं एक छोटा सा उदाहरण और देना चाहता हूं कि समाज को कैसी कैसी समस्याएं होती हैं और हम जब लैब में बैठे होते हैं हमें उसका एहसास नहीं होता। मैं करीब 1995 से मेरा जितना शोध कार्य रहा है लाहौल स्पीति क्षेत्र में रहा है, सारी ज़िंदगी। तो हम लोग कई कई महीने जाते थे वहाँ पे और वहीं बैठ के काम करते थे, और जब मैं वहाँ जाके काम करता था तो लोगों के घर भी जाता था, जो आम आदमी थे उनके घर जाके वो बड़े प्यार से चाय वगैरह पिलाते थे और हम चाय वगैरह पीते थे उनके साथ बैठ के, खाना वगैरह वो काफ़ी कुछ खिलाते पिलाते रहते थे। तो मैं एक बात मैंने नोट करी कि जब हम उनके घर जाते थे तो एक अजीब सी बदबू आती थी, सॉरी टू यूज़ दिस वर्ड, लेकिन लगता था कि वहाँ की हवा शुद्ध नहीं है घर के अंदर की। तो हमने लोगों से पता किया कि ऐसी क्या बात है, तो उन्होंने हमें बताया कि ठंड के दिनों में हमारे यहाँ पर टॉयलेट्स हैं, वहाँ पे पानी जम जाता है तो वहाँ पे टॉयलेट्स नहीं होते, तो घर के एक कमरे को वो एज ए टॉयलेट यूज करते हैं और जिसकी वजह से यहीं पर अंदर सड़न पैदा होती थी और स्वास्थ्य के लिए अच्छी बात नहीं। तो जो हमने अपने संस्थान में जब वैज्ञानिकों से बात करी तो हम लोगों ने पिछले 2-3 साल पहले काम शुरू किया, हमने कहा कि क्या हम उनको कुछ सोल्यूशन नहीं दे सकते, हमारे पास इतने माइक्रोब्स हैं, इतने माइक्रोबियल ऐसी चीज़ें हैं जो ठंड में काम कर सकती हैं। तो उन्होंने कंसोर्शियम बनाया माइक्रोब्स का। अब वो जाते थे हमारे जितने गांव वाले थे अपने टॉयलेट में जाते थे, हम कहते थे ये पाउडर थोड़ा छिड़क दो उसके ऊपर, और हमने उसको ऐसा माइक्रोबियल सोल्यूशन बनाया, एक तो बदबू ख़त्म करता था वो और दूसरा जो उससे खाद पैदा होती थी उससे पैदावार बड़ी अच्छी होती थी। इस बार नेचर इंडिया ने भी उसको कवर किया है उस काम को। शुरू में हमने उनको ट्रायल के लिए दिया और अब वो पैसा देके खरीदते हैं हमसे, और अब हमने उसको वेस्ट डिग्रेडेशन जो म्यूनिसिपलिटी के कार्यक्रम है उनके अंदर भी शामिल कर दिया, क्योंकि ठंडे इलाकों में वेस्ट डिग्रेडेशन बहुत बड़ी समस्या है। तो ये उदाहरण मैं आपको इसलिए बताना चाहता था कि देखिए विज्ञान में
आपकी जो समाज से संबंधित जो समस्याएं हैं उसका समाधान है। कई बार ऐसा होता है कि हमें नहीं पता होता आपकी समस्याएं क्या है, हम कहते हैं जी हमने आपके लिए पिज्जा बना दिया आप पिज्जा खाइए, आप कहते हैं नहीं जी हमें तो आलू टमाटर अच्छे लगते हैं। अब जरूरी थोड़ी कि अब आपको आलू टमाटर अच्छे लगते हैं हम आपको पिज्जा जबरदस्ती खिलाई दें। तो ऐसी मीट में हम ये जरूर चाहेंगे कि आप हमें बताएं कि आप क्या चाहते हैं, और आपको मैं विश्वास दिलाता हूं कि हम उन समस्याओं का समाधान आप तक जरूर पहुंचाएंगे जहां तक हो सके। कुछ समस्याओं के समाधान में कुछ समय लग सकता है और कुछ में समय नहीं लग सकता है, लेकिन विश्वास मैं दिलाता हूं कि कोई ऐसी समस्या नहीं है जिसका समाधान नहीं है। समाधान आपको बता दूं, समाधान पहले प्रकृति हमें बना के देती है, समस्या बाद में उत्पन्न होती है। बस आपको मैं एक छोटी सी बात ये बताना चाहता हूँ, वो हमारे ऊपर परेशानी होती है कि हम उस समाधान की तरफ देखना नहीं चाहते और उसको समझना नहीं चाहते। तो ये भी आपसे मैं अपेक्षा करूँगा कि एक आप हमारी प्रौद्योगिकी को समझें, आप हमारी टेक्नोलॉजीज को समझें, और आप अपनी परेशानियाँ भी हमसे साझा करें जिससे कि हम आपको उसका समाधान दे सकें। तो आपका मैं सबका पुनः स्वागत करता हूँ और चाहूँगा और विश्वास करूँगा कि आपके जो दो दिन हैं यहाँ पे वो बड़े फलदायक रहें, और जैसा उन्नत भारत अभियान जैसा इस अभियान का नाम ही है तो हम इस बात को चरितार्थ करें, विज्ञान भारती कि भारत के लिए विज्ञान, हम इस बात को चरितार्थ करें और हिमालय जैव संपदा प्रौद्योगिकी संस्थान से जितना हो सकता है हम उतना करेंगे। और जो मैडम का संस्थान है उसका तो काम यही है कि CSIR की सारी टेक्नोलॉजीज को आप तक पहुंचाएं। तो मैडम जितना हम लोगों से हो सकेगा हम आपके साथ बिल्कुल मिलके काम करेंगे। आप सभी का पुनः स्वागत, आप सबको नमस्कार, धन्यवाद। धन्यवाद निदेशक महोदय। Now we will have an address by Professor Vivek Kumar, who is a National Co-Coordinator Unnat Bharat Abhiyan IIT Delhi. He is present through online mode. He will be apprising us on the progress of Unnat Bharat Abhiyan, particularly the IIT technologies which are transforming rural livelihood through science and technology. May I please invite Professor Vivek Kumar? धन्यवाद डॉक्टर सूद। एम आई ऑडिबल? यस सर यू आर ऑडिबल प्लीज। जी जी राहुल मेरा प्रेजेंटेशन अपलोड करो। सर्वप्रथम तो मैं क्षमा चाहता हूँ कि मुझे मैं ऑनलाइन आप लोगों से जुड़ रहा हूँ और फिजिकली वहाँ उपलब्ध नहीं हूँ, इसके लिए मैं हृदय से क्षमा प्रार्थी हूँ। मैं इसके बाद अपने सभी मंचासीन सभी प्रबुद्ध गणमान्य प्रबुद्ध जनों का मैं स्वागत करता हूं। हमारे साथ आज जुड़े हैं प्रोफेसर शशि धीमान जी, वाइस चांसलर हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी, श्री प्रवीण रामदास जी विज्ञान भारती, प्रोफेसर रंजना अग्रवाल जो इस पूरे इनिशिएटिव सूत्रधार मैं उनको कहूं तो अतिशयोक्ति नहीं होगी, और CSIR की जो निष्पर प्रयोगशाला है उसकी वो अध्यक्षा है, और इस पूरे प्रकल्प को जिसके माध्यम से आज हम यहां सब लोग मिल रहे हैं उसको आगे लेकर जा रही हैं। तो रंजना अग्रवाल जी हमारे साथ, हमारे NIT रायपुर से, NIT रायपुर के डायरेक्टर, NIT रायपुर हमारा एक रीजनल कोऑर्डिनेटिंग इंस्टीट्यूशन भी है, उसके डायरेक्टर आज हमारे मध्य उपस्थित हैं प्रोफेसर AM रमानी जी, और आज के इस कार्यक्रम के होस्ट भी हैं, और एक ऐसा संस्थान जिन्होंने जब हम इस इनिशिएटिव की बात कर रहे थे तो जो CSIR की 40 प्रयोगशाला हैं उनमें से एक ऐसी लैब जिसने बहुत आगे बढ़ चढ़ कर इस पूरे प्रयास में हिस्सा लिया, तो उसके डायरेक्टर डॉक्टर संजय कुमार जी, और जिनका अभी हम लोगों ने उद्बोधन सुना भी,
बहुत ही पॉजिटिव नोट पर उन्होंने बातें कही हैं, और कुछ बातें जो उन्होंने बाद में कही कि चैलेंजेस को हम सिर्फ जो हमारे पास उपलब्ध टेक्नोलॉजी है, तकनीक है, उनके माध्यम से ही नहीं, बल्कि कुछ नए R&D सॉल्यूशंस या कस्टमाइजेशन ऑफ टेक्नोलॉजी पर भी हम लोग काम कर सकते हैं। तो ऐसा ही कुछ प्रयास हम लोग भी कर रहे हैं। आज का जो मेरा पूरा प्रेजेंटेशन है, मैं उसमें उसकी बात करूंगा। और इस सभागार में उपस्थित वर्चुअल माध्यम से जुड़े सभी प्रतिभागी, डॉक्टर अजय सैनी आज उन्नत भारत अभियान को पालनपुर में रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मैं सभी प्रतिभागियों का, सभी प्रबुद्धजनों का स्वागत करता हूं, धन्यवाद देता हूं आज की इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। ये जो हम लोगों ने यात्रा प्रारंभ की थी लगभग 2 वर्ष पूर्व, मुझे ध्यान है कि जब हम लोगों ने इस पूरी इनिशिएटिव की चर्चा की, तो विज्ञान भारती और उस समय हमारे जो DG CSIR थे प्रोफेसर शेखर सिंह मांडे जी, एक छोटी सी एक चर्चा हुई थी और उसके बाद ये बहुत तेजी से इस इनिशिएटिव पे काम हुआ और निष्पर्व में डॉक्टर रंजना अग्रवाल जी ने इसको तय किया कि वो इसको CSIR के बिहाफ पर इसको आगे लेकर जाएंगी। जब हम लोगों ने ये यात्रा प्रारंभ की, तो इस यात्रा का महत्व हम इस बात से समझ सकते हैं कि इसकी लॉन्चिंग हमारे उस समय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने इसकी लॉन्चिंग की थी। उसके बाद कई सारे छोटे छोटे पड़ाव, छोटी छोटी यात्रा, हम छोटे छोटे रास्ते तय करते रहे। प्रारंभ में हम लोगों ने वर्चुअली कुछ टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन की इवेंट किए, उसके बाद एक फ्रेमवर्क पे हम लोगों ने काम किया इस पर के साथ मिलकर, और लगभग 80 जो CSIR की टेक्नोलॉजी है उनका एक कंपेंडियम हुआ। फिर कुछ पिचिंग इवेंट हुई नॉर्थ ईस्ट में, और उसके बाद आज ये एक नया माइलस्टोन मैं कह सकता हूँ, जब वर्चुअल से हम फिजिकल वर्ल्ड में आ गए हैं, और आज हमारे लगभग 70+ पार्टिसिपेंट्स, प्रतिभागी टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन के 2 दिन के कार्यक्रम में पालनपुर में जुड़ रहे हैं। मुझे लगता है कि अब हम बहुत जल्दी फील्ड पे वास्तविकता में बातों को साकार होते हुए, चीजों को साकार होते हुए देखेंगे, ऐसी मेरी कामना है। तो ऐसे इस कार्यक्रम में इस पूरे इनिशिएटिव की क्या बैकग्राउंड थी, उसके बारे में मैं संक्षिप्त में आप लोगों के सामने चर्चा रखना चाहता हूं। अब मुझे डॉक्टर सूद ने कहा कि मैं उन्नत भारत अभियान की प्रोग्रेस के बारे में भी बात करूं, लेकिन मुझे लगता है कि उन्नत भारत अभियान के बारे में जितने भी हम लोग सभागार में उपस्थित हैं, वर्चुअली जुड़े हुए हैं, सभी इस कार्यक्रम से की अच्छी जानकारी रखते हैं। और प्रोग्रेस की यदि हम बात करें फिजिकली, तो आज हम लोग लगभग 3200+ पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूशंस आज हमारे इस नेटवर्क में हैं, और लगभग 16,000 गांव हमारे इस नेटवर्क से जुड़े हैं। राहुल अगली स्लाइड। लेकिन ये जो ट्रांसफॉर्मिंग रूरल लाइवलीहुड थ्रू साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जो पूरी यात्रा 2 वर्ष पूर्व प्रारंभ हुई, इसकी बैकग्राउंड को यदि हम थोड़ा सा समझेंगे, तो 2 स्लाइड में मैं आपसे चर्चा करूंगा कि जो हमारा विजन, हमारी जो मिशन, हमारा जो उन्नत भारत अभियान का मिशन है। राहुल अगली स्लाइड। तो इस मिशन को यदि हम देखें, तो उन्नत भारत अभियान 3 विषयों पर काम कर रहा है। पहला, ज्ञान परंपरा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो या नॉलेज इंस्टीट्यूशंस के पास जो ज्ञान है और उनका अनुभव है, उसको समाज के साथ कैसे जोड़ा जाए, समाज उपयोगी कैसे किया जाए, तो उसके लिए एक मैकेनिज्म पे काम करना है जिसमें एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, इम्प्लीमेंटेशन एजेंसीज और जो हमारे प्राथमिक स्तर पर हितधारक हैं, ग्रास रूट स्टेक होल्डर्स, कम्युनिटी अर्थात, उनके बीच में कोऑर्डिनेशन कैसे हो। दूसरा, स्थानीय रिसोर्सेज को प्रयोग में लाते हुए टेक्नोलॉजी इंटरवेंशन के माध्यम से एक
सस्टेनेबल और होलिस्टिक डेवलपमेंट की कल्पना कैसे साकार हो और जिसमें कि लाइवलीहुड जनरेशन भी साथ साथ होता रहे, दूसरा ये हमारा मिशन है। तीसरा बहुत महत्वपूर्ण कि जो हमारा हमारी एकेडमिक एक्टिविटीज है, हमारे एकेडमिक करिकुलम है, सौभाग्य से दो दो हमारे पास आज एकेडमिक लीडर हमारे साथ जुड़े हैं, डायरेक्टर NIT रायपुर और वाइस चांसलर हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी। तो ये तीसरा विषय उन लोगों के ध्यान में विषय आना चाहिए कि हमारा जो एकेडमिक करिकुलम है और जो हमारा रिसर्च प्रोग्राम है वो स्थानीय लोकल नीड्स, स्थानीय जो हमारा ज्ञान है या स्थानीय समस्याओं के अनुकूल अनुपूरक कैसे बने, तो ये एक हमारा तीसरा क्वेश्चन है। इससे पहली स्लाइड लेके जा रहा हूँ। इसको अचीव करने के लिए हम लोगों ने एक पूरा मैकेनिज्म तैयार किया जहाँ विलेज कम्युनिटी और हमारे इंस्टीट्यूशंस के जो छात्र और अध्यापक हैं उनके बीच में एक सतत इंटरेक्शन, कंटिन्यूस इंटरेक्शन और क्रॉस लर्निंग, जिसको हम विलेज अध्ययन ऐसा नाम भी देते हैं। और इसका उद्देश्य है कि जो ग्राउंड में जो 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 लोकल स्थानीय स्तर पर जो ज्ञान उपलब्ध है वो हमारे छात्रों और अध्यापकों तक जाए, उनकी नीड्स, उनके चैलेंजेस उनको हम समझें, और हमारे पास जो ज्ञान है, हमारे पास जो अनुभव है, हमारे पास जो तकनीकी हमारे पास जो सॉल्यूशंस है वो नीचे गांव तक लोगों के पास जाए। तो एक ऐसा हम लोगों ने मैकेनिज्म तैयार करने की कोशिश की। अगला राहुल, नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट। उन्नत भारत अभियान में इस नॉलेज शेयरिंग के लिए हम लोगों ने एक कंपोनेंट है जिसको हम सब लोग जानते हैं, सब्जेक्ट एक्सपर्ट ग्रुप। यानी कि जो चैलेंजेस हमें नीचे स्थानीय स्तर से मिलते हैं उनके सॉल्यूशंस की हम बात करें, तो ज्ञान के तो टेक्नोलॉजी के माध्यम से या जो और नॉलेज इंटरवेंशन से उनके माध्यम से या एक छोटे फंड के माध्यम से, ये हम लोगों ने इसमें कल्पना की कि लगभग अभी 15 विषयों पर अलग अलग सब्जेक्ट एक्सपर्ट ग्रुप हैं, इसमें पूरे भारतवर्ष से अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के विद्वान एक्सपर्ट्स तक उसमें मेंबर हैं। और जब सॉल्यूशंस की प्रॉब्लम्स आने के बाद जब सॉल्यूशंस की बात आती है तो उनके ज्ञान के माध्यम से और एक छोटी फंड की व्यवस्था है उन्नत भारत अभियान में, उसके माध्यम से हम इन सॉल्यूशंस पे काम करते हैं। तो ऐसे लगभग 292 प्रोजेक्ट्स पर हम लोग काम कर रहे हैं। नेक्स्ट राहुल, ये कुछ उदाहरण हैं जो टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स या जो इंटरवेंशंस, ऐसे कम से कम 100 उदाहरण हैं। मैंने जस्ट एक स्लाइड आप लोगों को दिखाने के लिए रखी है, जैसे ये हाइड्रोलिक लोडर या हाइड्रोलिक लिफ्ट है, ग्रीन हाउस ड्रायर कपल्ड विद बायोमास बैकअप हीटर है, ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं, या लेक रिस्टोरेशन है। नेक्स्ट राउंड। लेकिन धीरे धीरे हम लोगों को ये ध्यान में आया कि हमारे देश में यदि हम टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, सॉल्यूशंस की बात करते हैं, नॉलेज की बात करते हैं, तो एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस के अलावा एक R&D इंस्टीट्यूशंस का एक बड़ा नेटवर्क है, और जिसमें CSIR एक बड़ा नाम है। और जब हम लोगों ने CSIR के टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट को देखना प्रारंभ किया तो ध्यान में आया कि CSIR की लगभग 800 से ज़्यादा टेक्नोलॉजीज हैं जो कि रूरल एरियाज में जिनका इम्प्लीमेंटेशन किया जा सकता है, जिनके माध्यम से ड्रजरी कम की जा सकती है, जिनके माध्यम से लाइवलीहुड क्रिएशन हो सकता है। तो ये इस पर जब विचार हमने प्रारंभ किया और ये विचार और गहरा हुआ जब हम लोगों ने कोरोना में एक रिवर्स माइग्रेशन की स्थिति को सब लोगों ने देखा, तब जिस चर्चा की शुरू में मैंने आपसे बात की थी तब ये चर्चा प्रारंभ हुई। तो ये जो हमारे बहुत सारे कन्वर्जेंस एफर्ट्स हैं उन्नत भारत अभियान के, उनमें से एक बहुत अति महत्वपूर्ण, और मैं कहता हूँ आज के समय में उन्नत भारत अभियान का सबसे महत्वपूर्ण जो कन्वर्जेंस कार्यक्रम है फॉर फास्ट ट्रैकिंग लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज CSIR एंड विज्ञान भारती,
तो इसकी नींव पड़ी। और ये हम लोगों के ध्यान में आया कि बहुत सारी टेक्नोलॉजी जो उपलब्ध है CSIR के पास है, रूटेक के पास है, और ऐसे बहुत सारे लैब्स हो सकते हैं, लेकिन CSIR एक बड़ा नेटवर्क है जिसने हर क्षेत्र में टेक्नोलॉजी पर काम किया है। तो क्यों ना उन टेक्नोलॉजी को लेकर हम अपने गांव में जाएं और उनके माध्यम से लाइवलीहुड क्रिएशन की बात करें। तो तब इसकी कल्पना हुई और उसके लिए पूरा कार्यक्रम का निर्माण किया गया। नेक्स्ट स्लाइड राहुल। तो उस कार्यक्रम के जो कुछ मुख्य बिंदु हैं, मैं बात पहला बिंदु तो मैं आपसे चर्चा कर ही चुका हूं, टू बूस्ट लाइवलीहुड विद लिटिल एंड मॉडरेट स्किल सेट्स स्पेशली फॉर रूरल सेटअप। इसके लिए जब लॉन्च हुआ उसके बाद हम लोगों ने 2-3 वर्चुअल वर्कशॉप्स हुई, तब ध्यान में आया कि बहुत सारे चैलेंजेस हैं जो टेक्नोलॉजी की जब हम लोग चर्चा करते हैं तो बहुत सारे प्रश्न स्टेक होल्डर्स प्राइमरी स्टेक होल्डर के मस्तिष्क में आते हैं। तो क्यों ना पहले हम एक फ्रेमवर्क पर काम करें और जो टेक्नोलॉजीज जैसे 800 टेक्नोलॉजीज की हम बात कर रहे थे, तो हम क्यों ना पहले उन टेक्नोलॉजीज के बारे में बात करें जो कि उस फ्रेमवर्क में फिट होते हो। राहुल नेक्स्ट, फिर स्लाइड पे बाद में आएंगे। नेक्स्ट। हाँ, ये एक फ्रेमवर्क मुझे पता है प्रोफेसर रंजना अग्रवाल इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। इस फ्रेमवर्क पे हम लोगों ने काम किया और इसमें बहुत सारे ऐसे बिंदु हम लोगों ने तय किए, मानक ऐसे मानक इसमें हमने ऐड किए जिनके आधार पर जो टेक्नोलॉजी है उसकी अप्रोप्रिएटनेस एट रूरल लेवल वो परिलक्षित हो और जो निर्णय स्टेक होल्डर को लेना है इसके आधार पर वो विचार कर सकता है कि इसमें बहुत सारे ऐसे बिंदु थे जैसे कि रजिस्ट्रेशन पीरियड क्या है, स्किल सेट रिक्वायरमेंट क्या है, कितना कैपिटल रिक्वायरमेंट है, कितनी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट है, एनर्जी किस तरह की रिक्वायरमेंट है, थर्मल एनर्जी है या इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो इस तरह के छोटे छोटे बिंदु जिनको देखकर समझकर हितधारक तुरंत निर्णय ले सकता है कि क्या मैं इस टेक्नोलॉजी पर काम कर सकता हूँ। तो ऐसा एक कंपेंडियम वर्ड ठीक नहीं है, तो रंजना जी हमेशा कहती हैं कि ये कंपेंडियम नहीं है, वास्तव में कंपेंडियम नहीं है। और इस तरह का एक ये पुस्तिका जो बनी है इसके आधार पर फिर हम लोगों ने काम करना स्टार्ट किया। राहुल पीछे जाओ और टेक्नोलॉजी पिचिंग की पीछे इवेंट्स हुई नॉर्थ ईस्ट में, जैसे मैंने कहा ये जो पूरा पुस्तिका है ये लगभग 82 टेक्नोलॉजीज से बना है। और पहला जैसे वर्चुअल इवेंट्स हुई, उसके बाद टेक्नोलॉजी पिचिंग की इवेंट हुई जहाँ पर CSIR लेबोरेटरीज के साइंटिस्ट खुद गए और स्टेक होल्डर्स के बीच में उन्होंने चर्चा की उन टेक्नोलॉजीज के बारे में। और अब ये जो थर्ड स्टेप कि हम लोगों ने एक शुरू में एक फ्रेमवर्क बनाया था उसमें अब हम उस थर्ड स्टेप पर आ गए हैं जहाँ पर स्टेक होल्डर्स या कह सकते हैं जो स्टेक होल्डर्स से और ऊपर की एक सीढ़ी है वो भी मैं अभी दिखाऊंगा, उसकी भी मैं चर्चा करूंगा। हम लोगों ने इस पूरे प्रोसेस में 4 नोड्स आइडेंटिफाई किए हैं, टेक्नोलॉजी प्रोवाइडर या सॉल्यूशन प्रोवाइडर जिसके रोल में आज CSIR है, सॉल्यूशन फैसिलिटेटर जिसके रोल में उन्नत भारत अभियान है, सॉल्यूशन डिसेमिनेटर जिसके रोल में हमारे पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, और प्राइमरी स्टेक होल्डर सॉल्यूशन सीकर जिसको हम बोल। तो सॉल्यूशन प्रोवाइडर और सॉल्यूशन सीकर के बीच के जो गैप है उसको हम लोग उन्नत भारत अभियान के माध्यम से उस पूरे गैप को भरने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये जो आज हम तीसरा जो हमारा इसमें हम स्टेप देखते हैं टेक्नोलॉजी पिचिंग एंड डेमोंस्ट्रेशन इवेंट फॉर गार्नरिंग स्टेक होल्डर इंटरेस्ट, तो आज हम इस तीसरे स्टेप पर आ चुके हैं। चौथे स्टेप पे पैरेलल बात चल रही है, प्लानिंग इंप्लीमेंटेशन कैपेसिटी बिल्डिंग मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन थ्रू UBA नेटवर्क। ऑलरेडी विस्तार से चर्चा CSIR से हुई है, अरोमा मिशन के बारे में हुई है, नॉर्थ ईस्ट में हम लोग शायद चौथे स्टेप पर तेजी से काम करने का प्रयास करेंगे। और इस पूरे एफर्ट ये जो सारे हमारे प्रयास हैं इनका अल्टीमेट एम जो है वो ये जो हमारे दो लास्ट स्टेप आप लोग देख पा रहे होंगे, एस्टेब्लिशमेंट ऑफ नेशनल रूरल टेक्नोलॉजी डेमोंस्ट्रेशन सेंटर।
आपके पास लैब है, टेक्नोलॉजीज है, क्या हम देश भर में अलग अलग हिस्सों में, आज हमारी कल्पना है कि हमारे जो 45 रीजनल कोऑर्डिनेटिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, उन सभी रीजनल कोऑर्डिनेटिंग इंस्टीट्यूशंस में रूरल टेक्नोलॉजी के डेमोंस्ट्रेशन सेंटर्स बने। मैं रूरल टेक्नोलॉजी डेमोंस्ट्रेशन सेंटर्स की बात कर रहा हूँ, तो मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ कि सीएसआईआर की सभी टेक्नोलॉजी सभी सेंटर्स में होंगी, कुछ टेक्नोलॉजी कुछ सेंटर्स में होंगी, सीएसआईआर की टेक्नोलॉजी होंगी, उन इंस्टीट्यूशंस की अपनी टेक्नोलॉजी होंगी, यूबीए ने जो टेक्नोलॉजी डेवलप की है वो होंगे, और वहाँ पर इन टेक्नोलॉजी डेमोंस्ट्रेशन सेंटर्स में प्रोटोटाइप होंगे, सिमुलेटर्स होंगे, उनके उनके वीडियोज हो सकते हैं, ऑडियो विजुअल मॉड्यूल्स होंगे। और छठा, हम इन सभी आरसीआईज में हमारा उद्देश्य है कि हम रूरल इनोवेशन फैसिलिटीज तैयार करें जहाँ पर रूरल एंटरप्रेन्योरशिप को हम लोग डेवलप कर पाए। सीएसआईआर के साथ जो हम कर चुके हैं उसकी मैं चर्चा कर चुका हूँ, इसलिए नेक्स्ट स्लाइड बहुत जल्दी मैं अपनी बात नेक्स्ट ये सारे अचीवमेंट हैं अभी तक हमारे, लगभग 40 सीएसआईआर टेक्नोलॉजी का डेमोंस्ट्रेशन हो चुका है, लगभग 50 टेक्नोलॉजी पोटेंशियल टेक्नोलॉजी सीकर्स कॉन्टैक्ट कर चुके हैं इन टेक्नोलॉजीज के बारे में, और जैसे मैंने कहा कि नॉर्थ ईस्ट में शायद हम लोग एक पायलट फेज में जल्दी जाएंगे, क्योंकि नेक्टार हमारे साथ एक संस्था जो ऑटोनोमस काउंसिल है डीएसटी की, उन लोगों ने भी इस इनिशिएटिव में, तो वहाँ पर एक इमीडिएट हम लोग पायलट फेज में जा रहे हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट, अब इसका आगे वे फॉरवर्ड जो होना है, ये आज इवेंट होगी, फिर जैसे मैंने कहा कि हम टेक्नोलॉजी डेमोंस्ट्रेशन सेंटर्स की बात कर रहे हैं, लेकिन इस सबसे भी बड़ा प्रश्न ये है कि इस पूरे प्रयास को सस्टेनेबल कैसे बनाया जाए। प्रोफेसर डॉक्टर संजय कुमार जी ने भी बोला कि क्या हम उन चैलेंजेस पर काम कर सकते हैं जिनके सॉल्यूशन अभी नहीं है। ऐसा प्रयास हम लोगों ने विज्ञान भारती से प्रेरणा लेकर, और जो विज्ञान भारती का एक पुराना इनिशिएटिव प्रयास था टेक फॉर सेवा के नाम से, 2018 में उन्नत भारत अभियान उस प्रयास के साथ जुड़ा, जिसमें चारों स्टेक होल्डर जिनकी मैंने चर्चा की, सॉल्यूशन प्रोवाइडर, सॉल्यूशन फैसिलिटेटर, सॉल्यूशन डिसेमिनेटर्स एंड सॉल्यूशन सीकर्स, इनको नाम हमने बाद में दिए, लेकिन पहले कल्पना ये थी 2018 में जब टेक फॉर सेवा हुआ कि टेक्नोलॉजी प्रोवाइडर कम्युनिटी मतलब सॉल्यूशन सीकर, सीएसआर कॉन्शियस कॉरपोरेट्स, क्योंकि इस सब में जो फंड की आवश्यकता होगी उसमें कई बार हो सकता है कि प्रॉफिटेबिलिटी की संभावना कम हो, तो ऐसे इसलिए सीएसआर कॉन्शियस कॉरपोरेट्स, और एंटरप्रेन्योर्स, बहुत सारी टेक्नोलॉजी ऐसी होगी जिसमें एंटरप्रेन्योर्स को लगेगा कि ये प्रॉफिटेबल बिजनेस है, तो ऐसे सभी स्टेक होल्डर्स को मिला के हम लोगों ने ये बड़ा आयोजन किया था दिल्ली में, और वहीं से ये कल्पना आई कि एक ऐसा कंटिन्यूस मॉडल, एक ऐसा मॉडल क्रिएट हो जो कि कंटिन्यूसली इस पूरे प्रोसेस में काम करे। सॉल्यूशंस बहुत सारे अवेलेबल हैं लेकिन उनकी पहुंच सॉल्यूशन सीकर्स पर नहीं, जिनको जिनके पास समस्याएं हैं उनके पास समाधान नहीं है, जिनके पास जिन्होंने समाधान तय किए हैं, समाधान की निर्मित की है, वो शायद लिटरेचर बेस्ड हुई है या उन्होंने वो जो समाधान है वो फील्ड में इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए। इस पूरे प्रोसेस को एक सतत चलने वाली एक प्रक्रिया बने, इस पूरे ये पूरा प्रोसेस, तो ऐसी हम लोगों ने कल्पना की। नेक्स्ट, जो मेरी अंतिम स्लाइड है जिसको मैं आप लोगों को शेयर करना चाहता हूँ, इस पर हम लोग अभी काम कर रहे हैं, टेक फॉर सेवा ईआरपी पोर्टल, जिसकी कल्पना डॉक्टर संजय जी ने भी अभी कहा, वो चैलेंजेस लैब तक आएंगे कैसे, तो ये एक कल्पना है, विज्ञान भारती के साथ मिलकर उन्नत भारत अभियान इस कल्पना पर काम कर रहा है, और ऑलरेडी हम लोगों ने इस पोर्टल पे काम करना प्रारंभ किया। इस पोर्टल में दो हिस्से होंगे, चारों लोग, चारों स्टेक होल्डर्स इसके पार्टनर रहेंगे, यानी कि सॉल्यूशन सीकर, सॉल्यूशन डिसेमिनेटर, फैसिलिटेटर एंड सॉल्यूशन प्रोवाइडर, बट इस पोर्टल के दो हिस्से रहेंगे, एक हिस्से में सॉल्यूशंस रहेंगे और एक हिस्से में प्रॉब्लम्स रहेंगे। सॉल्यूशंस इस भाषा में रहेंगे, इस बहुत सरलता से उनको एक्सप्लेन किया जाएगा, जिस
इतनी सरलता से उनको रखा जाएगा कि जो प्राइमरी हमारे हितधारक हैं, प्राइमरी स्टेक होल्डर्स हैं, वो उन सॉल्यूशंस को देखकर समझकर अपनी समस्याओं के अनुकूल यदि उनको समझते हैं तो उनको अडॉप्ट करेंगे। यदि उनको लगता है कि वो सॉल्यूशंस उनके लिए संपूर्ण नहीं है या उनकी जो समस्याएं हैं उनके लिए कोई समाधान उपलब्ध नहीं है तो अपनी समस्याएं इस पोर्टल के माध्यम से रखेंगे, जिसको हम लोग उन्नत भारत अभियान के माध्यम से उनको साइंटिफिक स्टेटमेंट में कन्वर्ट करेंगे, साधारण भाषा से साइंटिफिक स्टेटमेंट, जिससे कि जो लेबोरेटरी में काम करने वाले साइंटिस्ट हैं उनको उन समस्याओं पर काम करने में आसानी। और उसके बाद पुनः जैसे कि आज भी कहा गया कि उन समस्याओं पर हमारे उन चैलेंजेस पर हमारे R&D लैब्स, हमारे एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस उन पर काम करेंगे, फिर उनके सॉल्यूशंस आएंगे और ये प्रक्रिया पूरा इस तरह से चलती रहेगी। और एक एक एक, एक, एक कह सकते हैं कि एक सभी स्टेक होल्डर्स, टेक्नोलॉजी डिफ्यूजन की यदि हम बात करें तो एक सभी स्टेक होल्डर्स एक प्लेटफॉर्म पर एक कंटिन्यूस फैशन में काम करते रहे, तो ऐसी कल्पना है। मुझे नेक्स्ट राहुल कैसे इस कल्पना के साथ ही मैं ये मंच अपनी बात समाप्त करूंगा और आशा करूंगा कि ये जो आज हम लोग एक नया माइलस्टोन, इसको मैंने शुरू में भी कहा कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि हम लोग प्रत्यक्ष रूप से हमारे पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूशंस, हमारे RCI कोऑर्डिनेटर्स टेक्नोलॉजी डेमोंस्ट्रेशन की इवेंट से प्रत्यक्ष रूप से जुड़ेंगे, देखेंगे। और मेरी ऐसी आशा है कि जल्दी ही हम लोग फील्ड पर भी इसको उतरता हुआ देखेंगे। धन्यवाद। Thank you, Professor Vivek Kumar, for apprising us how UBA is transforming rural livelihood to science and technology application. Now, continuing with this topic, Dr. Yogesh Suman is a senior principal scientist from CSIR NISPER. He will be apprising us on creating livelihood opportunities in the rural areas through CSIR technologies under this joint initiative of CSIR, UBA, and BIBA. Dr. Yogesh Suman is present online. Dr. Yogesh Suman, please. नमस्कार सभी को, मेरी आवाज आ रही है? आ रही है। ठीक है, shall I begin? Yes sir, please. Yes please. अच्छा, स्लाइड्स विजिबल हैं? विजिबल हैं। जी जी, तो धन्यवाद राकेश सूद जी और मंच पर उपस्थित सभी गणमान्य अतिथिगण, चीफ गेस्ट प्रोफेसर शशि धीमान जी, डायरेक्टर CSIR IHBT डॉक्टर संजय कुमार जी, डायरेक्टर CSIR NISPER प्रोफेसर रंजना अग्रवाल जी, प्रवीण जी, विभासे अजय सैनी जी, डायरेक्टर NIT रायपुर एम रवानी जी, बहुत बहुत धन्यवाद मुझे ये अपॉर्चुनिटी देने के लिए। और सबसे पहले तो मैं भी माफ़ी चाहूँगा कि मेरा आने का प्रोग्राम था और अंतिम क्षणों में कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के कारण मुझे अपना वहाँ पे आना रद्द करना पड़ा। मैं माफ़ी चाहूँगा, बिल्कुल बहुत बहुत माफ़ी चाहूँगा इस चीज़ के लिए। मेरी बड़ी इच्छा थी कि खुद वहाँ पे फिजिकली मैं होता तो और भी अच्छा रहता। जैसा कि विवेक जी ने अभी बताया बहुत डिटेल में कि हमने ये प्रयास किया है, तो मैं थोड़ा सा इसके बारे में जो हमने अब तक इवेंट किए हैं, जो प्रोग्रेस हमने अब तक किए हैं, इस हमारा जो जॉइंट इनिशिएटिव है CSIR का और UBA और विभाग का, इसके बारे में थोड़ी सी मैं प्रोग्रेस आप लोगों को बताना चाहूँगा। कि जैसा विवेक जी ने बताया कि ये जो परिकल्पना थी इसको हमने सबसे पहले एक MOU की शेप में हमने इसको क्रियान्वित किया और ये MOU जो है 28 जुलाई 2020 को साइन किया गया NISPER सभागार में, और जिसमें विभासे और प्रोफेसर विजय जी और सभी लोग थे, हम जितने भी स्टेक होल्डर्स थे सबने साइन करके फिर हमने इसको आगे बढ़ाने की कोशिश की। और जैसा विवेक जी ने बताया कि सबसे पहले हमारा प्रयास ये रहा कि इसको हम लॉन्च करें अपने आदरणीय मंत्री जी से, उस समय के जो थे आदरणीय मंत्री जी हर्षवर्धन जी से हमने फिर लॉन्च कराया, जिसमें CSIR की हमने चार टेक्नोलॉजीज को डिफरेंट स्टेक होल्डर्स के सामने डिस्प्ले किया, शोकेस किया।
जिसमें सीएसआर नीस त्रिवेंद्रम की टेक्नोलॉजी थी, आईएसबीटी पालमपुर की बीहाइव टेक्नोलॉजी थी और दो तीन टेक्नोलॉजी और सीएसआर लैब से हमने ली थी। और इसके बाद हमने फिर जब ये शुरू किया तो इसके बाद से हमने देखा कि हाँ ये इससे हमें काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है और हम आगे इसमें और फर्दर प्लान कर सकते हैं। उसके बाद फिर हमने ये टेक्नोलॉजी शोकेशन के इवेंट जो हमने अलग अलग डिफरेंट तिथियों पर जो अभी तक कराए हैं उनकी थोड़ी सी एक लिस्ट है। ये हमने 19 मार्च को एक वेबिनार करवाया जिसमें सीएसआईआर आईआईपी, सीएसआईआर आईसीटी, आईएचबीटी हैदराबाद, निस्पर और नीस की टेक्नोलॉजीज को हमने ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में दिखाया था, जिसमें हमारी कोशिश थी कि आरसीआईज जो उनके रीजनल कोऑर्डिनेटिंग इंस्टीट्यूशन है यूबीए के, वो हमने 5 लैब में लोकल्स भी उनके विजिट अरेंज किए और ऑनलाइन माध्यम से भी हमने उनको दिखाया था। इसके बाद अप्रैल में एक शिलोंग में हमने इवेंट ऑर्गेनाइज किया यूबीए और विभाग के साथ मिलकर और नेक्टार के साथ मिलकर, ये हमने ऑर्गेनाइज किया था जिसमें सीएसआर के लगभग 27 टेक्नोलॉजीज आईसीटी हैदराबाद, सीजीसीआरआई, सीएमईआरआई, सीएसआर नीस्ट, आईआईपी नीस्ट और आईएचबी और एनबीआरआई की 27 टेक्नोलॉजी को हमने वहां पर डिस्प्ले किया था। फिर इस बीच में हमने एक रिव्यू मीटिंग भी ऑर्गेनाइज की जिसमें हमने फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन आइडेंटिफाई करने की कोशिश की, फर्दर जो हमारे प्रॉब्लम्स आ रही थी इसमें वो भी हमने आइडेंटिफाई करने की कोशिश की। हमारे डायरेक्टर प्रोफेसर शेखर मांडे उस मीटिंग को चेयर किया था, फिर हमने काफ़ी उसमें चर्चा की इस तरह से। और उसके बाद हमने फिर जो हमारा अब तक अनुभव रहा और उसके बाद जो स्टेक होल्डर्स सामने आए निकल के, उसमें भी हमने अब तक मीटिंग काफ़ी ऑर्गेनाइज की है जिसमें मेनली पुरुलिया और मेदनापुर से जो रिमोट एरियाज से थे, SVNIT सूरत से जो स्टेक होल्डर्स थे उनके साथ भी हमने आइडेंटिफाई किया और वो चीज़ें अभी पाइपलाइन में है और काफ़ी एडवांस स्टेज पर हैं। लेटेस्ट जो हमने इसमें किया है वो एक पिचिंग हमने इवेंट किया है जो गुवाहाटी में पिछले साल ही हुआ था दिसंबर में, जिसमें हमने फर्दर सीएसआर की टेक्नोलॉजीज को आइडेंटिफाई किया। अब इसमें जो मुझे जो लगता है अपने अनुभव के आधार पर जो हम कह सकते हैं कि हमने यूजर आइडेंटिफाई कर लिए, टेक्नोलॉजीज डेवलप करने वाले साइंटिस्ट हमारे पास है, तो आगे का रास्ता क्या होगा इसमें? इसमें अभी तक जो हमने अनुभव किया और वो देखा वो ये था कि जो नॉर्मल सीएसआईआर का टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होता है वो एक नॉर्मल इंडस्ट्री के पास जाता है जो मझोले वर्ग की होती है, मीडियम साइज की होती है, लार्ज भी होती है, रिलायंस जैसी भी होती है, तो उन लोगों के पास पैसा भी होता है, मार्केट रिसर्च के लिए कैपेबिलिटी भी होती है और वो मार्केट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो ऐसे लोगों को सीएसआर की टेक्नोलॉजी जाने में कोई समस्या नहीं आती। यहाँ पर जो हमारा जो चैलेंज आ रहा है वो ये है कि जो टेक्नोलॉजी के जो लाभार्थी हैं, जिनको टेक्नोलॉजी चाहिए एक्चुअली, वो माइक्रो एंटरप्राइजेज हैं, NGOs हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं, किसान हैं, जिनके पास ना तो मार्केट रिसर्च की समझ है, ना कैपेबिलिटी, इतना फंड अवेलेबिलिटी नहीं है। तो ये सब हम कैसे इस चैलेंज को मीट करेंगे, ये हमारा सबसे बड़ा चैलेंज अब तक का रहा। तो इसमें हमने देखा कि अगर हम जो ऐसे संस्थान हैं जिनके पास रिसोर्सेज भी हैं, जनरली होता क्या है कि रिसोर्सेज साइलोज में पड़े रहते हैं, ऐसा नहीं कि रिसोर्सेज की कमी होती है, वो साइलोज में पड़े होते हैं और इंस्टीट्यूट्स को आपस में जो नेटवर्किंग नहीं होती या कोऑपरेशन नहीं होता या कोऑर्डिनेशन नहीं होता या अवेयरनेस नहीं होती है, तो उसकी वजह से वो जिसे कहते हैं कि एक जगह पे आगे इकट्ठे होकर फर्दर फॉरवर्ड मूवमेंट नहीं कर पाते। तो हमने फिर इस डायरेक्शन में कोशिश की लिंकेजेस डेवलप करने की, जैसे सीएसआर के लिए विवेक कुमार जी ने बताया, तो हमने प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज को आइडेंटिफाई किया, उनसे बातचीत की, तो वो भी चीज़ें हमारी पाइपलाइन में है। सीएसआर लैब से हमारी नेटवर्किंग ऑलरेडी बहुत अच्छी स्टेज पे है, चल रही है। नेक्टार और फिस से हमारी नेटवर्किंग यूबीए की मदद से हमने की है। तो इसमें अभी मैं ये बताना चाहूँगा कि बिल्कुल एक गुवाहाटी में सेंटर अभी आने वाला है जिसमें 4 सीएसआर की टेक्नोलॉजीज पाइपलाइन में जो कि एस्टेब्लिश होने वाली है। इसमें सीएसआर भावनगर की, सीएसएमसीआरआई भावनगर की टेक्नोलॉजी जो कि एक ड्राइंग टेक्नोलॉजी है, इसमें डिस्टिलेशन रिकवरी और रिकवरी ऑयल की जो एसेंशियल ऑयल रिकवरी की टेक्नोलॉजी सीमैप की है और एक इंसेंस स्टिक बनाने वाली टेक्नोलॉजी जो सीमैप की है वो बहुत एडवांस स्टेज पर है और लगने वाली है वाला पे लगभग, और इस पे हमारा काम लगभग पूरा हो चुका है। सीमैप दुर्गापुर के साथ भी हमारा काम चल रहा है लेकिन उसमें थोड़ा सा अभी वो फाइनेंस को लेकर और कुछ प्रोसीजर हैं, वो भी हम जल्दी ही सॉल्व कर लेंगे। और इसके अलावा ज्योति जी और जो पाइपलाइन में है, 4 यूनिट्स हमने नॉर्थ ईस्ट में आइडेंटिफाई किए हैं जो कि इंटरेस्टेड हैं नीस्ट की कटलरी टेक्नोलॉजी को लेने के लिए। उसमें भी जो दूसरे चैलेंजेस और रिसोर्सेज को जो अवेलेबल करवाना है वो हम अभी डिस्कस कर रहे हैं और मुझे लगता है कि यूबीए, विभा, नेक्टार और फिस की मदद से हम रिसोर्सेज वो अवेलेबल कर लेंगे और बहुत जल्दी ही हम उस पर काम करना शुरू कर देंगे। प्रपोजल ऑलमोस्ट रेडी है उसके लिए। प्रपोजल के मेन पार्ट में हमने आइडेंटिफाई कर लिया कि इक्विपमेंट की स्पेसिफिकेशंस क्या होंगी, उनकी कॉस्टिंग क्या होगी, मार्केट कौन से पोटेंशियल कस्टमर्स होंगे, ये सब हम आइडेंटिफाई कर चुके हैं। ये प्रपोजल अब सबमिट किया जाना बाकी है, जिसमें हमने आइडेंटिफाई किया जैसे डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का, वो लोग तैयार हैं सीएसआईआर के तहत फाइनेंस
करने के लिए नेक्टार और फिर से भी हमारी बातचीत हुई थी अभी रिसेंटली, पिछले हफ्ते ही बातचीत हुई थी, वो लोग भी तैयार हैं। तो मेरे को लगता है कि फाइनेंस की ऑप्शंस हमारे पास बहुत अवेलेबल हो गई हैं बेस्ड ऑन आवर नेटवर्किंग और बेस्ड ऑन हमारा जो सम्मिलित प्रयास अब तक हमने किया है उस पर। तो आज हम मैं कह सकता हूँ कि एक स्टेज पर है जहां पर रिसोर्सेज को हमने आइडेंटिफाई कर लिया है, हमने लिंकेजेस एस्टेब्लिश कर लिए हैं। अब हमें क्या करना है कि हमें इम्प्लीमेंटेशन में जाना है, इम्प्लीमेंटेशन के बाद सस्टेनेबल कैसे करेंगे ये प्लान करना है। तो उसमें इम्प्लीमेंटेशन के लिए फाइनेंस, मार्केट, प्रोडक्शन, मशीन इंस्टॉलेशन, ये सब कंपोनेंट पे लगभग हम काम काफी हद तक कर चुके हैं। और जब ये इवेंट पालमपुर का हो रहा था, इसमें भी जो हमारा पर्पस यही रहेगा कि जितने हमारे RCIs और UBS पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूशन आए हैं वो टेक्नोलॉजी को देखें कौन कौन सी अच्छी लग रही है। मशरूम पर हम ऑलरेडी काफी मीटिंग्स कर चुके हैं प्रोफेसर रक्षक के साथ, 2-3 मीटिंग हमारी हो चुकी है इसमें। और ये टेक्नोलॉजी मुझे लगता है पुरुलिया और मिदनापुर में बहुत अच्छे से लग सकती है। पीके कॉलेज और निस्तारनी कॉलेज लगभग इसके लिए तैयार है, मामला फाइनेंस पे अटक गया था। तो मुझे लगता है कि फाइनेंस की प्रॉब्लम को अब हम सॉल्व कर सकते हैं, जो कि आज हमारा नॉलेज बेस हमने क्रिएट कर लिया है लिंकेजेस के थ्रू। तो ये मैं कहना चाहता हूँ कि चीजें काफी हद तक आगे बढ़ चुकी हैं, बहुत सारी टेक्नोलॉजीज पाइपलाइन में है जो कि इंस्टॉल हो सकती हैं। हमें बस अब प्रॉपर कोऑर्डिनेशन और एक कंसिस्टेंट एफर्ट के साथ आगे बढ़ना है, यही मेरा अनुभव था और यही मैं कहना चाहूंगा। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू डॉक्टर योगेश सुमन। नाउ आई इनवाइट प्रोफेसर A.M. रामनी, इज अ डायरेक्टर NIT हमीरपुर एंड विल बी अप्राइजिंग अस ऑन प्रोस्पेक्टिव ऑफ देयर उन्नत भारत अभियान रीजनल कोऑर्डिनेटिंग इंस्टीट्यूट ऑन फास्ट ट्रैकिंग रूरल लाइवलीहुड। डॉक्टर रामनी प्लीज। Thank you, sir. I'm Professor Rawani, not the director NIT Hamirpur. I'm director NIT Rampur. Thank you. So, chief guest of the morning, Dr. Sasi Dhiman, Vice Chancellor of the Himachal Pradesh Technical University. Guest of honor of the morning, Sri Praveen Ramdasji. Dr. Sanjay Kumar, Director CSIR IHBT Palampur. Professor Ranjana Agrawal, Professor Vivek Kumar from IIT Delhi, who is connected with us online, and all participants, those who are present here. Those who are present here, they very well know the mission of the UBA, objectives of the UBA, and Professor Vivek Kumar has nicely explained it one slide. So I'm not going to talk about that. But a very great basic question comes in mind. UBA is there, that is fine. Number of objectives are there, that is okay. But why educational institutes? Why we are involved in that? Educational institute, we usually feel that we have the responsibility of imparting knowledge to the students. And also, we feel that we are there to develop and share the knowledge. We feel very happy when the research papers are published. We are delighted and feel proud when patents are published through our research. But I tell you, that is not really a pride. The pride is when our technology reaches the society. When we solve the problem of the rural people, when I say society in general, but the rural people in particular. As Director CSIR IHBT just mentioned that, they are developing technologies which are very useful to the social people, which are very useful to the rural people. Rural people, they have a distinct, peculiar problems. So we have to understand those problems, try to solve those problems. And that is where we can help through UBA. Education institutes are not having the knowledge, not only having the experts, not only having the research facilities,
but they have the human resources as well. We have with us so many students that their potential can be utilized addressing the problem of the society, problem of the ruler. We as NIT Raipur, earlier identified as the participating institute, and as a participating institute, we have identified the 5 villages in the Raipur district, and we are closely working to solve their problems. Problems may be related with the sanitation, may be related with the affordable housing, may be related with the drinking water. In the every area, if you see, the problems may be of the different nature. As Director CSI rightly pointed out that यहाँ पर जो problem है वो monkey का problem है, उसकी फसल को नुकसान हो रहा है. So they have understood their problem and come out with a unique solution which is applicable there. So there is a need to understand their problem. Similarly, the Raipur region in Chhattisgarh, if I say, we have a unique problems there. As a participating institute, we always try to understand their problems and solve them. In April 2018, UBA phase 2 came, and we have been identified as a regional coordinating institute. I'm happy to share with you that we are having 39 participating institute with us. And we are all trying our level best to achieve the objectives of UBA. If I share some of the happenings as a UBA coordinator, regional coordinator, the recent past, we have arranged awareness campaign on Jal Shakti Abhiyan. Orientation workshop for the PI have been arranged so that they can understand their duties, responsibilities, and how they help the rural people. We also arranged the Nukkad Natak on water conservation. I'm very happy to share that even before this UBA activities started, we were having the various students club in the institute, and through easy demonstration, we were communicating our feelings, our responsibility to the society. We have Sahyog Club in place, which is a student club, where the problems of the students of the society are addressed. So we are always focusing on such problems. As a regional coordinating institute, my team member visited the PI for the inspection purpose. And webinar on NEP 2020 was also arranged, which is a very hot topic nowadays in for educational institutes. During COVID-19, my team visited the villages, explained them that there is no need of fear from COVID-19. We have to take proper precaution. These feelings have been conveyed to them, and various necessary items, food materials have been distributed to the villagers. Rural development through rural infrastructure facilities. This program was also organized. An orientation come development program on skill development and entrepreneurship for participating institutes have been organized very recently. This is few of the things which I have mentioned. Many more activities are continuously going on. And I'm sure that NIT Raipur will come forward as a regional coordinating institute and will help all participating institute in achieving this objectives of UBA. We are here for this 2 days program. I'm very sure that in this CSIR Institute of IHBT, the technologies are showcased here. We'll get the opportunity to see that, understand that. And I'm sure that all participants, those who are present here, including NIT Raipur,
will disseminate the technology. And as rightly said, that is not only a question of dissemination of the technology, but if we have some problem, if we in need of certain technologies, we should come forward and tell CSIR that how they can help us, how we join hands with them. I think this today's program will serve the purpose. Rather, I wish the success of this today's program. Thank you. Thank you, Professor Ravani, Director at NIT Raipur, for apprising us on the activities of their Regional Coordinating Institute and giving the progress of the institute. Now I invite Professor Ranjana Agrawal, Director CSIR NISPR, for speaking on setting the context. Dhanyavaad. सभागार में उपस्थित सभी को सादर नमस्कार. प्रोफेसर शशि कुमार धीमान, चीफ गेस्ट टुडेज फंक्शन. प्रवीण रामदास जी, नेशनल सेक्रेटरी ऑफ विज्ञान भारती. डॉक्टर संजय कुमार, डायरेक्टर सीएसआईआर आईएचबीटी. डॉक्टर रवानी, डायरेक्टर रायपुर. डॉक्टर अजय सैनी फ्रॉम आईआईटी दिल्ली, रिप्रेजेंटिंग उन्नत भारत अभियान एंड हिज टीम. डॉक्टर सूद, Dr. Vivek Kumar, who joined us on in online mode. He's National Coordinator of Unnat Bharat Abhiyan. And all the team of NISPR, Vigyan Bharati, Unnat Bharat Abhiyan, and CSIR IHBT. Aap sabhi ka is do divasiye karyashala jo ayojit ki ja rahi hai, CSIR ki technology rural livelihood ke liye kaise use ho sakti hai, isme aap sabka hardik abhinandan swagat. सर्वप्रथम मैं डॉक्टर संजय कुमार जी का दिल की गहराई से आभार प्रकट करना चाहूँगी. मुझे ध्यान में आता है आईआईसीटी हैदराबाद में एक दो दिन का मीट था, साइंस लीडर्स कॉन्क्लेव. ये मार्च में था, 26-27 मार्च को. और चाय के वक्त मैंने एक चर्चा में कहा कि सीएसआईआर निष्पर विज्ञान भारती उन्नत भारत के साथ मिलकर एक दो दिवसीय प्रोग्राम करना चाहता है जहाँ पे आईएचबीटी की टेक्नोलॉजीज को शोकेसिंग हम कर सकें. विदाउट थिंकिंग फॉर अ मिनट इन्होंने बोला, मैडम जब करना चाहे तब कर लें. और ये जो दो महीने का समय बीच में गया है, ये उनकी तरफ से नहीं गया. ये दो महीने का तरफ जो समय है वो हमें सब व्यवस्थाएं करने में लगा, उस लिए देरी हुई. उनकी तरफ से एक भी मिनट की देरी नहीं हुई. सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद. जब उनका अभी उद्बोधन में सुन रही थी, उन्होंने जिन टेक्नोलॉजीज की चर्चा की और जिस पैशन के साथ उन्होंने चर्चा की, वो ये दिखाता है कि वो एक साइंटिस्ट हैं जो जमीन से जुड़े हैं, जो जमीन से समस्या को समझते हैं और फिर लैब में उसका समाधान करके वापस जमीन तक लेके जाते हैं. तो मैं इसको कहूंगी लैंड टू लैब टू लैंड. दैट मॉडल ही हैज established, and IHBT is replicating his idea in such a big way. जब वो बताते हैं कि technology develop होती है और दो ही तीन महीने के अंदर वो technology ground पे आ जाती है, तो ये दिखाता है कि पूरी team IHBT की उनके साथ किस तरह से काम कर रही है. क्योंकि जैसे विवेक जी ने भी कहा, बहुत सी technologies बनती हैं, scientist का कार्य पूरा हो जाता है क्योंकि उनको एक paper मिल गया, एक patent हो गया, उनके नाम से एक technology register हो गई, उनको अगली टेक्नोलॉजी पे काम करना है. तो वो अगली टेक्नोलॉजी पे लिखते हैं और पहली टेक्नोलॉजी हमारी शेल्ड हो जाती है. तो ये हमारी एक व्यवस्था है, लेकिन उस व्यवस्था को आईएचबीटी ने जो स्टीरियोटाइपिंग है उसको तोड़ा है और समाज के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी कैसे यूज हो. अभी पूरा इतना बड़ा बैग हमको मिला है टेक्नोलॉजीज का, तो वो कहते हैं हाथ कंगन को आरसी क्या. तो आज हमें सबको समझ में आ रहा है कि जो टेक्नोलॉजीज आईएचबीटी में डेवलप हो रही हैं वो कैसे समाज के साथ, समाज के लिए हम तुरंत यूज कर सकते हैं. एक बहुत सुंदर एग्जांपल. दूसरा सर मैं आपको बताना चाहूंगी, और इसके लिए आईएचबीटी बधाई का पात्र है. जैसा कि योगेश जी ने भी बताया कि हम 5 शोकेसिंग सेशन कर चुके हैं. शुरू में हमने कोविड की वजह से ऑनलाइन मोड में किए. 2 सेशन जो नॉर्थ ईस्ट में किए हैं वो हमने ऑफलाइन मोड में भी किए हैं, लेकिन असली ऑफलाइन आज हो रहा है.
क्योंकि वो जो दो हमने ऑफलाइन किए हैं उसमें हमने टेक्नोलॉजी डेवलपर्स को बुलाया, टेक्नोलॉजी सीकर्स को बुलाया, लेकिन एक आउट ऑफ द लैब मॉडल जहाँ पे एग्जीबिशन लगाते हैं या टेक्नोलॉजी डेवलपर कुछ माध्यमों से अपनी टेक्नोलॉजी के बारे में बताता है, वो स्थिति थी। लेकिन आज एक जो इवेंट हम जिसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं और जो ट्रू सेंस में टेक्नोलॉजी शोकेसिंग है, जहाँ पे हमारे सभी स्टेक होल्डर्स जो कि विभिन्न आयामों से आते हैं, चाहे वो साइंटिस्ट हों, एकेडमिशियन हों, फार्मर्स हों, सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हों, एनजीओ हों, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हों, एंटरप्रेन्योर्स हों, वो अपनी आंखों से टेक्नोलॉजी को काम करते हुए देखेंगे। क्योंकि मुझे लगता है एज ए साइंटिस्ट भी हम ये सब कहते हैं कि आप तब तक उस चीज़ को मानो नहीं जब तक आप उसको आप एक्सपेरिमेंटली उसको देख नहीं लेते हो। आज जब मैं डायरेक्टर साहब के ऑफिस में थी, उन्होंने मुझको सेब खिलाया और वो सेब जो है वो IHBT की टेक्नोलॉजी से उन्होंने फ्रीज ड्राइंग मेथड से प्रिजर्व किया है विदाउट एनी प्रिजर्वेटिव। जब मैंने उस सेब को खाया उसमें वही मिठास थी, वही खटास थी, वही खुशबू थी, तो मुझे लगा कि ये बिना प्रिजर्वेटिव के फूड हो सकता है। अदरवाइज जो मैं मार्केट में खाती हूँ मुझको वो टेस्ट नहीं आता है। तो जब मैं उसको समझती हूँ तो मुझको लगता है ये टेक्नोलॉजी आगे बढ़ना चाहिए। तो आज ये ट्रू सेंस में एक इवेंट हो रहा है जहाँ पर IHBT की टेक्नोलॉजीज हम डायरेक्टली लोगों को दिखा पाएंगे, हमारे स्टेक होल्डर्स को दिखा पाएंगे, ताकि उनके मन में जो शंकाएं हैं, जो भ्रम है टेक्नोलॉजी को लेकर, और वो होती हैं और होनी भी चाहिए, क्योंकि आप हम जिस रास्ते पर चल रहे आते हैं वो रास्ता सुगम होता है और हम उस रास्ते को कॉन्फिडेंस के साथ चलते हैं, लेकिन नए रास्ते पर जब जाना होता है तो उसकी विषमताएं हमें पता नहीं होती, तो थोड़ा डर होता है। पर मुझे लगता है ये दो दिन में जब आप विभिन्न लैबों में जाएंगे और वहां पर देखेंगे कि टेक्नोलॉजी कैसे काम कर रही है, तो आपके वो सब भ्रम और वो भय दूर हो जाएंगे और आप उन टेक्नोलॉजी को एक्सेप्ट करने के लिए मेंटली और फिजिकली फॉर्म में ज़्यादा तैयार हो जाएंगे। डॉक्टर विवेक ने और डॉक्टर योगेश ने पूरा कॉन्सेप्ट बताया, मैं इसमें कुछ चीज़ें थोड़ी सी ऐड करना चाहूँगी कि हम ये नहीं माने कि सिर्फ हमारी 82 टेक्नोलॉजीज हैं जिनको हमने 24 इंडिकेटर्स के ऊपर तय किया है, दीज आर द ओनली टेक्नोलॉजीज। बट डॉक्टर संजय कुमार सेड कि आप बताएं कि क्या चीज़ की ज़रूरत है और उसका टेक्नोलॉजी सीकर आपको किस तरह की टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है। ये एक गैप है साइंस एंड सोसाइटी के बीच में, एक गैप ये है कि हम दोनों एक दूसरे की भाषा नहीं समझते। साइंटिस्ट क्या कर रहे हैं, क्या बनाया है, वो समाज को नहीं पता चलता और समाज की जो ज़रूरतें हैं वो साइंटिस्ट को नहीं पता चलता कि किन विषयों पर काम करना चाहिए। तो CSIR जैसे कि सबसे बड़ा शोध का ऑर्गेनाइजेशन है ना सिर्फ इंडिया में परंतु विश्व में भी, 37 लैब्स में विभिन्न तरह के साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डिसिप्लिन पे काम होता है। अगर मैं ये कहूँ कि हम आकाश, धरती और पाताल तीनों पर काम करते हैं तो ये कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। हमारी कुछ लैब्स में काम होता है वायुमंडल को लेकर, एयरक्राफ्ट को लेकर, स्पेस की बात लेकर, हमारे पास पृथ्वी में जल और थल को लेकर बहुत ही प्रयोगशालाएं जहां पर काम होता है, धरती के नीचे क्या है, धरती के अंदर क्या है, उस तरह की प्रयोगशालाएं, माइनिंग कैसे होती है, नीचे हमारा जियोलॉजिकल जियोग्राफिकल सरफेस कैसा है, उसके विषय में बातें होती है। तो सब तरह की टेक्नोलॉजी CSIR सक्षम है देने में। लेकिन उसके साथ CSIR की खूबी क्या है कि वो समाज को कैसे साइंस और टेक्नोलॉजी से जोड़ सकता है। और मेरा जो लैब है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कम्युनिकेशन एंड पॉलिसी रिसर्च, ये अपने आप में इन 37 लैब में से एक विशेष लैब है, क्योंकि इसका काम ही यही है कि साइंस और सोसाइटी में एक ब्रिज कायम करना, कम्युनिकेशन, हम एक दूसरे की भाषा समझ सकें कि साइंस किस भाषा में सब लोगों तक पहुंचनी चाहिए, चाहे वो स्कॉलरली हो, चाहे वो मासिस तक पहुंचाना हो। और इसी तरह पॉलिसी रिसर्च में कि सोसाइटी को क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है, हम फील्ड सर्वेस करके, फील्ड स्टडीज करके उनको आइडेंटिफाई करते हैं और लैब्स को बताते हैं कि किस तरह का विज्ञान, किस तरह का प्रौद्योगिकी हमको लैब्स में करना चाहिए। और लैब्स में जो हमारे एक से एक अच्छे आविष्कार हो रहे हैं उनको सोसाइटी के साथ कैसे जोड़े। तो इसीलिए जब कोविड का समय आया तब भी एक नीड आई कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी को क्या करना चाहिए, और CSIR ने बहुत हाई एंड रिसर्च की है, चाहे वो डायग्नोस्टिक किट डेवलप करना हो, जीनोमिक सीक्वेंस हो, वेंटिलेटर्स हो,
लिक्विड ऑक्सीजन हो, ये सब जब चीजें चल रही थी तो एक इसका मानवीय पक्ष भी था। मानवीय पक्ष ये था कि पहले हम देखते हैं गांवों से शहरों की तरफ एक मूवमेंट होता था, माइग्रेशन होता था, परंतु कोविड के वक्त हमारी ये जो वल्नरेबिलिटी है ये सामने आई कि हमारे जो शहर हैं ये सब कुछ नहीं संभाल सकते। लोगों ने वापस गांव की तरफ जाना शुरू किया, और जब वो वापस गांवों में जाएंगे तो उनका रोजी रोटी, उनकी आजीविका के क्या साधन होने चाहिए, तो वहां पर CSIR एक कदम आगे बढ़ा और विज्ञान भारती, उन्नत भारत अभियान, तीनों के मिलकर एक ऐसा सिस्टम क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं कि CSIR की वो टेक्नोलॉजी जो कम लागत की हैं, जिनमें ह्यूमन रिसोर्स कम चाहिए, जो पहले से कॉमर्शलाइज हैं, जिनका फेलियर होने का कोई डर नहीं है, तो वो उस तरह की टेक्नोलॉजी, लोकल रिसोर्सेज अवेलेबल हैं उन टेक्नोलॉजीज के लिए, और जो कि सर्कुलर इकोनॉमी का भी पार्ट है कि जो वेस्ट प्रोडक्ट बनेगा वो भी वो कंज्यूम हो सकता है और उसके लिए मार्केट। तो एक ऐसा सुंदर मॉडल तीनों मिलकर एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं, और मुझे हर्ष होता है बताते हुए कि हम इसमें बहुत सकारात्मक हमको परिणाम मिल रहे हैं। तो मैं ये चाहती हूँ कि आज की ये दो दिन की जो मीटिंग है, हमारे सभी स्टेक होल्डर्स जो अपना अपना कीमती समय दो दिन का यहाँ पर दे रहे हैं, सभी साइंटिस्ट के साथ खुले मन से चर्चा करें, क्योंकि ये सब साइंटिस्ट ऐसे हैं जो कि फील्ड में काम कर रहे हैं, आपकी भाषा समझते हैं, और ये जो आप देखेंगे कि हमने IHBT को क्यों चुना, और रीजनल कोऑर्डिनेटर्स उसी एरिया के हैं। हिमालय जो है, डॉक्टर संजय कुमार ने कहा, एक देवीय आभा का क्षेत्र है, यहाँ पर प्राकृतिक संपदा अपार है, होने के साथ साथ बहुत खास भी है, जो कि पूरे भारत में और कहीं नहीं है। तो हम इस तरह की टेक्नोलॉजीज लेके आना चाहते हैं इस इवेंट में, जो कि यहाँ के लोकल इकोसिस्टम को डिस्टर्ब नहीं करे, यहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है उसको डिस्टर्ब नहीं करे, और इसीलिए वो टेक्नोलॉजीज जो इस एरिया के लिए सदुपयोगी हो सकते हैं, उन्हीं टेक्नोलॉजीज का चुनाव किया है। तो आप सब खुले मन से चर्चा करें, आपको उस टेक्नोलॉजी में कुछ ट्वीकिंग चाहिए, कुछ अलग चाहिए, तो आप वो चर्चा करें और आपको सॉल्यूशन मिलेगा। तो फिर से मैं फिर IHBT के पूरी टीम को बहुत धन्यवाद देना चाहूंगी, डॉक्टर सुखजिंदर को खास तौर पर, क्योंकि वो कॉन्टिन्यूसली निस्पर के साथ बातचीत में रहते हैं, डायरेक्टर साहब की गाइडेंस हमको मिलती रहती है, उन्नत भारत, विज्ञान भारती, सभी इसी कोशिश में लगे हैं, और आप सबको दो दिन की बहुत शुभकामनाएं कि आप यहां से लाभान्वित होकर जाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू मैडम फॉर योर वैल्यूएबल एड्रेस। नाउ आई इनवाइट अवर गेस्ट ऑफ ऑनर श्री परवीन रामदास जी, इज ए नेशनल सेक्रेटरी विज्ञान भारती न्यू दिल्ली। आज के इस दो दिवसीय कार्यशाला के उद्घाटन समारोह में पधारे इस CSIR IHBT के आदरणीय डायरेक्टर आदरणीय संजय कुमार जी, इस पूरे अभियान को आयोजन करने वाले IIT दिल्ली के प्राध्यापक विवेक कुमार जी, आज के इस कार्यक्रम में पधारे NIT रायपुर के आदरणीय निदेशक प्रोफेसर रवानी जी, इस पूरे अभियान को एक तरह से पूरी तरह नेतृत्व करने वाले CSIR निस्पर के आदरणीय डायरेक्टर प्रोफेसर रंजना अग्रवाल जी, हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी के आदरणीय कुलपति डॉक्टर शशि के धीमान जी, आभासीय मंच से हमारे साथ जुड़े डॉक्टर योगेश जी, उन्नत भारत अभियान और IIT दिल्ली से पधारे डॉक्टर अजय सैनी जी, विज्ञान भारती हरियाणा प्रांत के अध्यक्ष डॉक्टर अश्विनी राणा जो IIT हमीरपुर से है, और इस सभागार में उपस्थित CSIR निस्पर, CSIR IHBT, उन्नत भारत अभियान और बाकी बारे प्रतिभागियों को मेरा प्रणाम। मैं मूल केरल की निवासी हूँ,
तो मुझे लगता है कि पहले मुझे केरल के एक रहने वाला केरल वासी के हिसाब से जो डॉक्टर संजय कुमार जी को एक अलग से धन्यवाद देना चाहिए, क्योंकि हमारा जीवन में हर दिन में हम कभी हींग के बिना सोच ही नहीं सकते। जो सांभार हो, रसम हो, कुछ कुछ भी चीज़ हमारा केरल में बनते हैं वो हींग से बनते हैं। और जब ISBT हींग की खेती शुरू की और उसके बारे में चर्चा चल रहा था, तो मुझे पता चला कि हमारा देश में इससे पहले कभी हींग की खेती नहीं होता था। हम जितने इतने बड़े स्तर पे जो हमारा जीवन से जुड़ा हुआ हींग को हम कहीं ना कहीं विदेश से ला रहा था। तो एक बहुत अच्छा कदम जो CSIR के ISBT लैब ने लिया, तो मैं उसका बहुत धन्यवाद करता हूँ। हम सब लोग कोरोना का जो 2 साल पहले हमारे सामने जो एक बहुत बड़ा महामारी सब लोगों ने जिसका फेस किया, हमको पता है कि हमारा देश में एक बहुत बड़ा संकट हमारे सामने खड़ा था। और उस समय जैसे रंजना जी ने बताया, हमारा देश का हमने देखा कि हमारा देश में जो जी अतिथि मजदूर था, जो बिहार से, उत्तर प्रदेश से या देश के अलग अलग गांवों से बड़े बड़े शहरों में गया, और उन्होंने कैसे कैसे अपने गांव के लिए वापस जाते हुए एक दृश्य हम सब के सामने है। और भारत एक कर्म प्रधान देश है कि इस तरह की कठिन परिस्थितियों में कुछ ना कुछ रास्ता निकालने का हमारा एक स्वभाव है। तो हमारे भारत की प्रधानमंत्री जी ने भी उस कठिन परिस्थिति में हमको एक बहुत अच्छा एक नारा दिया, आत्मनिर्भर भारत का। और आत्मनिर्भर भारत के लिए आत्मनिर्भर गांव भी होना चाहिए, ये हम सब लोगों की जानकारी में है। आत्मनिर्भर भारत का बैठक जब CSIR में चला, तो उस तरह उस समय की जो डायरेक्टर जनरल डॉक्टर शेखर मांडे जी ने ये विषय रखा विज्ञान भारती के आदरणीय जयंत सिंह सहस्त्रबुद्धे के साथ कि CSIR के हर लैब के साथ कुछ न कुछ टेक्नोलॉजी है जो इस देश की गरीब किसान मजदूर कारीगरों को कहीं ना कहीं मदद कर सकते हैं और उनको अपने गांव के अंदर रह के ही अपना आजीविका खड़ा कर सकते हैं और अपने गांव को स्वावलंबी बना सकते हैं। इस तरह की टेक्नोलॉजी हमारे बीच में है और हमको कुछ ना कुछ नेटवर्किंग का आवश्यकता है। तो उस बैठक के बाद हम विज्ञान भारती और CSIR के नेतृत्व, जिसमें आदरणीय रंजना जी भी थे, तो हमारे एक बैठक IIT दिल्ली के में उन्नत भारत अभियान के साथ शुरू हुआ। उन्नत भारत अभियान हम सब लोग जानते हैं कि भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय का एक परियोजना है जिससे हर शैक्षणिक संस्था एक गांव के साथ जुड़े और वहां का विद्यार्थी और वहां का जो शिक्षकों के द्वारा उस गांव का उन्नति और उस गांव का एक स्वयं पर्याप्त गांव के ओर लेके जाने का कार्य करते आ रहा है। तो यही उद्देश्य के साथ हम कार्य करते आ रहे हैं कि हम सब लोग जानते हैं कि हमारा देश के अंदर एक बार विज्ञान भारती का कार्य करते हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर विजय भटकर जी से एक विद्यार्थी ने पूछा भोपाल में कि हमारा देश एक डेवलप्ड कंट्री कब बनेगा। तो भटकर जी का उत्तर यही था कि अगर कुछ कंपैरिजन करेंगे तो हमारा देश किसी से पिछड़ा नहीं है, कुछ कुछ डेवलप कंट्रीज के बहुत सारा मापदंड हम उनसे भी आगे है। पर हमारा एक उद्देश्य हमारा ये कि प्रॉब्लम क्या है कि हमारे देश में आज भी 40 लाख के आसपास गांव ऐसा है जिनको वो बहुत ही पिछड़ा है। और उन्होंने ये भी बोला कि उस पिछड़ापन को दूर करने का सबसे बड़ा दायित्व जो है वो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में कार्य करने वाला विद्यार्थी, वैज्ञानिक और बाकी लोगों का है, जो हम जिसमें विज्ञान भारती भी है। जो तो मुझे लगता है कि ये एक हम सब का उद्देश्य था। हमारा देश में हमारे वैज्ञानिकों ने लेबोरेटरीज में बहुत सारे टेक्नोलॉजीज अपने ग्राव को सोचते हुए बनाया है। पर जैसे ISBT का उदाहरण लिया तो बहुत सारा टेक्नोलॉजी जमीन में पहुंचा है, पर बहुत ज़्यादा लेबोरेटरीज का हालत ऐसा नहीं है। कहीं ना कहीं एक कम्युनिकेशन गैप या कहीं ना कहीं वो लेबोरेटरी से लैंड पे पहुंचता है तो कहीं ना कहीं फेल हो जाता है। तो मुझे लगता है कि उसमें कम्युनिकेशन की कमी थी कि किसान लैब टू लैंड और लैंड बाकी जो उसके बाद लैंड टू लैब की जो एक कम्युनिकेशन चैनल था उसमें कहीं ना कहीं कमी था। तो
तो मुझे लगता है कि विज्ञान भारती और उन्नत भारत अभियान जैसे संस्थाओं का उद्देश्य यही है कि उस कम्युनिकेशन को जीवित रखे और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का जो फ्रूट्स है वो समाज की आखिरी व्यक्ति जो आखिरी पंक्ति में खड़ा हुआ व्यक्ति को भी मिले और उनका जीवन एक अच्छा स्तर पे हुआ, ये हमारा उद्देश्य है। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए ये एक बहुत नया शुरुआत है। संजना जी ने बताया कि पहले हमने कैसे शुरू करेंगे, उस समय कोरोना था, हमने कुछ टेक्नोलॉजीज जो CSIR ने तैयार किया था उन्नत भारत अभियान और निष्पर का नेतृत्व में हमने ऑनलाइन के माध्यम से किसान एवं RCI के माध्यम से हमने समाज के अंदर लेके गया और लोगों ने उसमें बहुत सारे ग्रुप्स ने उनको क्या क्या टेक्नोलॉजी चाहिए उसका फीडबैक भी दिया। उसमें मुझे लगता है कि 2-3 को लेके बहुत लोगों का इच्छा था, उसमें एक IHBT का भी टेक्नोलॉजी था। तो मुझे लगता है कि हमने सही शुरुआत किया है कि IHBT से, उससे पहले जैसे रंजना जी ने बताया नॉर्थ ईस्ट में भी हमने कार्यक्रम किया था, पर ये एक उससे भी बहुत अच्छा स्तर का, जो जिस तरह के हम सोच रहा था उस तरह के कार्यक्रम के रूप में रहा है। मुझे लगता है कि ये एक शुरुआत है, ये एक अभियान है। बोलते हैं कि हमारा जो भारत है ये तो विश्व गुरु था एक समय पे, पर आज हम बोलते हैं हमारा देश कृषि प्रधान देश था, पर अगर हम हमारा देश में अंग्रेज आने से पहले के भारत को देखेंगे तो एक कृषि प्रधान देश नहीं था, ये एक उद्योग प्रधान देश था। हर गांव में, हर जिले में, हर प्रदेश में अपना एक उद्योग होता था, अपना छोटा छोटा इंडस्ट्री होता था, वो बहुत ही डिसेंट्रलाइज था। तो उस तरह की एक डिसेंट्रलाइज इकोनॉमी को, उस तरह की खड़ा करना हम सबका उद्देश्य है। तो उद्देश्य के साथ आगे बढ़ेंगे तो मुझे इधर बुलाने के लिए CSIR और उन्नत भारत अभियान के लोगों को धन्यवाद देते हुए मेरा वाणी को विराम देता हूँ। वंदे मातरम। धन्यवाद प्रवीण जी फॉर अप्राइजिंग अस हाउ टू ब्रिंग रूरल प्रॉस्पेरिटी विद इनिशिएटिव ऑफ विज्ञान भारती, उन्नत भारत अभियान, NCSI टेक्नोलॉजी। Now it is time to invite our chief guest, Dr. Shashi Kumar Dhiman, Vice Chancellor, Himachal Pradesh Technical University, Hamirpur. Dr. Dhiman, please. कृपया जो लोग ऑनलाइन जुड़े हुए हैं वो अपना माइक जो है प्लीज म्यूट कर लें। नमस्कार सबको। कार्यक्रम में आए हुए लोग और मंच में बैठे हुए सभी लोगों का मैं अभिनंदन करता हूं और स्वागत करता हूं। डॉक्टर संजय कुमार, डायरेक्टर IHBT, प्रोफेसर रंजना अग्रवाल, निष्पर, ये एक जैसे मैं अभी समझा हूँ मैडम का जो इंस्टीट्यूट है वो सभी CSIR लेबोरेटरीज को कोऑर्डिनेट करता है पूरे देश भर में उनकी टेक्नोलॉजी को डिसेमिनेशन करने के लिए। वट एवर दे हैव क्रिएटेड टेक्नोलॉजीज इन देयर लेबोरेटरी टू सी शेयर दैट क्रिएशन विद द स्टेक होल्डर्स। हमारे बीच में प्रोफेसर AM रेवानी हैं, डायरेक्टर NIT। उन्होंने भी अपना उन्नत भारत अभियान के अंतर्गत जो कार्यक्रम चले हैं उसके बारे में अपना कंट्रीब्यूशन शेयर किया, जैसे वाटर मैनेजमेंट या जल शक्ति के बारे में जो भी बात की। अभी हमने ऑनलाइन डॉक्टर विजय कुमार जी को, जो कि नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं IIT दिल्ली में उन्नत भारत अभियान पे, इनको चुना। उन्होंने पूरे कार्यक्रम का, उन्नत भारत अभियान के पूरे कार्यक्रम की रूपरेखा और आगे की योजना, जैसे तत्पर सेवा में 4 आयाम हैं, उनको जोड़ के आगे कैसे ये अभियान बढ़ेगा उसके बारे में बात की और कैसे लेबोरेटरीज को गांव के साथ जोड़ा जाए, ऐसा कुछ उनका प्लान था।
स्वागत करता हूँ इस कार्यक्रम में। माननीय प्रवीण दास जी विज्ञान भारती जो नेशनल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने अपने विचार रखे आपके सामने। और भारत की भूमि में आज से पहले युगों युगों तक इस टाइप का सुविधाएँ संपदा थी, और आज हम किस दोस्त खड़े हैं इस बारे में बात की। हमारे बीच में डॉक्टर अश्विनी कुमार राणा जी हैं, ये विज्ञान भारती हिमाचल प्रदेश के अध्यक्ष हैं और NIT हमीरपुर में प्रोफेसर हैं। हमारे बीच में डॉक्टर चंद्र प्रकाश जी भी बैठे हैं जो NIT हमीरपुर में सिविल इंजीनियरिंग में प्रोफेसर हैं। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं, और जो साइंटिस्ट EFR लैब के या किसी और इंस्टीट्यूट के इस कार्यक्रम में आए हैं, और जो स्टेक होल्डर हैं रूरल इंडिया से आए हैं या बीच के NGOs हैं या एंटरप्रेन्योर हैं, उन सबका भी मैं इस कार्यक्रम में स्वागत करता हूं। अब जो मेरी पोजीशन है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि मैं इस कार्यक्रम का सातवां स्पीकर हूं। तो मैं एक टीचर भी हूं, मैं हमेशा समझ सकता हूं कि जो ऑडियंस में बैठे हैं वो इस टाइप से सातवें स्पीकर को देख रहे होंगे, और उससे जो दूसरी बात है कि हम तो बात कर रहे हैं जैव विज्ञान की, यहाँ मोस्टली वही बात हुई है या उन्नत भारत के जो हमारे मिशन है उसका विजन है, ऑब्जेक्टिव्स हैं, उनके बारे में बात की। और जो मैं जान पाया हूँ कि उसमें एक तरफ तो साइंटिस्ट हैं और दूसरी तरफ रूरल इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं या बीच में हैं, मतलब दे आर कनेक्टिंग द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ उन्नत भारत अभियान। और मैं एक न्यूक्लियर फिजिक्स का आदमी हूँ और साथ में एस्ट्रोफिजिक्स करता हूँ। तो जो ब्रह्मांड में जीव है या ब्रह्मांड की जो लाइफ है, स्टेलर मीडियम में जो लाइफ है, उसके बारे में मैं कुछ जानता हूँ। तो जैव विज्ञान या उन्नत भारत के बारे में मैं उतना एक्सपर्ट नहीं हूँ जितना आप लोग सभी हैं। तो मैं जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो आपके सामने में रखूंगा, और जो मैंने अभी लोगों से सुना उसको शेयर करूँगा। तो इसको मोटे मोटे तौर पे एक भारतीय नागरिक देखे, तो अगर आप हिंद स्वराज किसी ने पढ़ा हो तो उस फिलॉसफी को एक इम्प्लीमेंटेशन आज देखिए कि भारत हिंद स्वराज आज से 100 साल पहले किसी ने कंसीव किया, और उस 100 साल के बाद किसी ने उन्नत भारत अभियान के बारे में सोचा, एक बड़ी बात है और संयोग भी है। आप समझें कि उस आइडिया को उन्नत भारत अभियान के रूप में, ये एक अपने आप में जो मैं समझ पाया हूँ एक फिलॉसफी है। फिलॉसफी क्या है, जो कि शिक्षण संस्थान को रूरल इंडिया के साथ जोड़े। अब रूरल इंडिया के साथ जोड़ना क्यों चाहते हैं आप? जैसे आज से 100 साल पहले तो हम इंडस्ट्री के सेंटर क्रिएट कर रहे थे, जैसे कलकत्ता में सेंटर था, बॉम्बे में सेंटर था, गुजरात में सेंटर था, नॉर्थ इंडिया में भी छोटे छोटे सेंटर थे, कानपुर था, लखनऊ था, ऐसे ऐसा करके। मगर हिंद स्वराज जब लिखा गया तब सोच ये थी कि ज़्यादा पॉपुलेशन तो रूरल इंडिया में रहती है, और रूरल इंडिया की एक इंडिजीनियस टेक्नोलॉजीज हैं, और उस टेक्नोलॉजीज के माध्यम से ही वहाँ के लोगों का उद्धार हो सकता है। ये एक फिलॉसफी के रूप में हम तय करेंगे, और उस उन टेक्नोलॉजी को इनोवेट करेंगे आप तो रूरल इंडिया प्रॉस्पर होगा, और रूरल इंडिया जैसे प्रॉस्पर होगा तो पूरा भारत भी प्रॉस्पर होगा। आइडिया ये है, और उस आइडिया को बढ़ाने के लिए आज की जो सरकार है उसने उन्नत भारत अभियान का एक स्लोगन आगे बढ़ाया, फिलॉसफी को आगे बढ़ाया। और जैसे मैं अभी जान पाया हूँ कि CSIR की जितनी भी लेबोरेटरी हैं हमारे देश में, वो जोरों से पिछले कई सालों से, जब से प्रोफेसर भटनागर ने CSIR का कंसीव किया था आइडिया, उस जमाने से ही वेलफेयर ऑफ सोसाइटी का एक उनका उद्देश्य था, उस उद्देश्य को आज भी हम बढ़ा रहे हैं। और उसको आगे कैसे कनेक्ट करना है उसके लिए मैम का इंस्टीट्यूट एक बड़ा वाइटल रोल करता है, हर लैब के साथ उसकी टेक्नोलॉजी को स्टेक होल्डर तक ले जाते हैं या NGOs तक ले जाते हैं या कि समूहों तक ले जा सकते हैं या एंटरप्रेन्योर तक
तक ले जा सकते हैं और वो उसके आगे फिर सोसाइटी के वेलफेयर में लगे स्पेशली। जैसे अगर आपको मैं अपने लाइफ के एक्सपीरियंस शेयर करूं कि उन्नत भारत अभियान का एक थीम है ऑर्गेनिक फार्मिंग, और ऑर्गेनिक फार्मिंग पे पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट ऐसे हैं, अगर आप सिक्किम को देखें तो सिक्किम इज डिक्लेयर्ड ऑर्गेनिक स्टेट, देयर ऑल प्रोड्यूस इज ऑर्गेनिक वेदर इट इज रिलेटेड टू एनीथिंग। और दूसरी तरफ हम अपनी नेबरिंग स्टेट को देखें हरियाणा और पंजाब को, जिसमें सिंथेटिक इनपुट रहती है हमारे खेतों में, और उसके उसकी एवज से क्या मिलता है हमें, पॉल्यूशन। पॉल्यूशन लैंड में पॉल्यूशन होता है, वाटर में पॉल्यूशन होता है, एयर में पॉल्यूशन होता है, और उसका इफेक्ट यहाँ तक है कि वो हमारे जीवन को भी बड़े बुरे तरीके से इफेक्ट करती है। जैसे कैंसर एक बड़ी खतरनाक बीमारी है और पंजाब में हम सभी जानते हैं क्योंकि नॉर्थ इंडिया से ही गैदरिंग है जैसे मैंने सुना है। तो सिंथेटिक इनपुट सॉयल में देने से क्या नुकसान हो सकता है आप ये समझ सकते हैं। पोल्यूशन ऑफ ऑल काइंड, एट द एंड यू कैन हैव एनी सॉर्ट ऑफ डिजीज विच कैन कॉज एनी डैमेज टू ए ह्यूमन लाइफ। दूसरी तरफ सिक्किम, सिक्किम इज अ वेरी प्रॉस्पर, और जैसे डॉक्टर संजय जी अभी शेयर कर रहे थे, हिमाचल और नॉर्थ ईस्टर्न हिमालयन रीजन में हिमालयन लैंडस्केप पे जितनी स्टेट सिचुएटेड हैं उनका संपदा ऑलमोस्ट एक जैसी है, और वहाँ की भूमि के लोगों का भी जुड़ाव धरती से एक जैसा ही ऑलमोस्ट। तो जैसे इन्होंने बताया कि इस लेबोरेटरी ने 63 टेक्नोलॉजीज डेवलप की है फॉर द रूरल वेलफेयर, और उसमें से कुछ एग्जाम्पल भी हमारे साथ शेयर किए, और वो एग्जाम्पल्स कितने प्रैक्टिकल हैं कि जिससे डायरेक्टली किसी जो यहाँ लेबोरेटरी में ये कोई भी टेक्नोलॉजीज या कोई भी प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं उसका डायरेक्टली इम्प्लीमेंटेशन है रूरल इंडिया में। और हमारा जो मेन उद्देश्य तो यही है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग करें, ऑर्गेनिक फार्मिंग से हम अपनी पॉपुलेशन का पोषण करें, और उसके बाद वाटर मैनेजमेंट करें। वाटर के रिसोर्सेज का भी जैसे बात हो रही थी तो मुझे ध्यान में आया कि जो पूरे अर्थ में लगभग 70% जो वाटर रिसोर्सेज हैं, फ्रेश वाटर रिसोर्सेज हैं, वो तो लॉक्ड हैं इन टर्म्स ऑफ आइस एंड ग्लेशियर्स। थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन बचता है पानी का जिसको हम यूज़ कर सकते हैं फॉर ड्रिंकिंग पर्पस और इरिगेशन पर्पस, और वो पानी भी ऐसे रूप से आता है, बारिश के रूप से आता है। बारिश से क्या होता है कि जो लैंडस्केप है हमारा, जो सॉयल है, फर्टाइल सॉयल है, वो ऊपर की लेयर को एक अपने साथ ले जाती है, सी में चला जाता है वो पानी से। तो जो भी हम ऑर्गेनिक फार्मिंग या जो भी हम यूज़ करते हैं अपनी क्रॉप को बड़ा करने के लिए, वो सारा लेयर रेन के थ्रू एकदम दोबारा से सी में चला जाता है। तो ऐसा पानी का मैनेजमेंट जो है एक बड़ा क्रूशियल एरिया है कि आप काम करें हम, और उस काम को फिर उस टेक्नोलॉजी को ट्रांसफ़र करें द स्टेक होल्डर। और भी गवर्नमेंट के भी काफ़ी इंस्टीट्यूशन हैं, जैसे ग्राम पंचायत है या पंचायती राज के इंस्टीट्यूशन हैं, जिला के लेवल पर काफ़ी इंस्टीट्यूशन हैं जिसके तहत हम आगे बढ़ सकते हैं। तो ऐसे ही अगर इस बात को हम आगे ले जाएं तो जो कॉमन यूज़ की हमारी अम्यूनिटीज़ हैं, जैसे कि रूरल हेल्थ है, रूरल एजुकेशन है, या रूरल ट्रांसपोर्टेशन है, या रूरल वाटर मैनेजमेंट है, फार्मिंग है, व्हाटएवर, उसके बारे में सारा टेक्नोलॉजी CSIR एक इस प्लेटफॉर्म पे तो हम CSIR की टेक्नोलॉजीज को ही डिस्कस कर पा रहे हैं, और उनका जो जुड़ाव है उन्नत भारत अभियान से वो हम समझ पा रहे हैं। मगर जैसे IIT ने अभी बात की या NIT में ने बात की, या कि उन्नत अभियान का तो यही उद्देश्य है कि जितने भी टेक्नोलॉजिकल या हेल्थ इंस्टीट्यूशन या जितने भी शैक्षणिक संस्थान हैं वो उन्नत भारत अभियान से जुड़े हैं, और जुड़ करके जो लेबोरेटरीज में हम रिसर्च करते हैं वो लोकल लोगों के हित में हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम लोग, हमारा इंस्टीट्यूट का जो हेडक्वार्टर है वो हमीरपुर में है, तो हमीरपुर का इंस्टीट्यूट हिमाचल की कम से कम हिमाचल की सारी समस्याओं का एक प्रॉब्लम बना के उसका सलूशन प्रोवाइड करे। तो ये इसका एक उद्देश्य है।
और उसका मेन रीज़न ये भी होता है कि इंस्टीट्यूशन में मैन पावर भी अवेलेबल होती है, जैसे स्टूडेंट्स हैं हमारे साथ या टीचर्स हैं या लेबोरेटरी स्पेस है या लेबोरेटरी इक्विपमेंट है या लेबोरेटरी के रिलेटेड वट एवर जो भी रिक्वायरमेंट है वो सारी हम इंस्टीट्यूशनल लेवल पे फुलफिल कर लेते हैं। और एक और दूसरी बात मैं इस इंस्टीट्यूट के बारे में आपसे शेयर करूँ कि इस इंस्टीट्यूट के कुछ पेपर्स को मैंने साइंस रिपोर्ट में भी देखा है और नेचर में भी देखा है, दैट इज मच मोर इसी प्लीजिंग टू मी कि हिमाचल के किसी इंस्टीट्यूट का पब्लिकेशन आज के इस कॉम्पिटिटिव एज में नेचर में भी आता है। और जैसे अभी बात कर रहे थे कि पेटेंट और रिसर्च पब्लिकेशन ही एक साइंटिस्ट का दरोदर नहीं है, कि उस टेक्नोलॉजी को कैसे ट्रांसफ़र करना है वो भी संजय जी ने अच्छे से एक्सप्लेन किया और हम आगे इसको बढ़ाएंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं इस कार्यक्रम के आयोजकों का धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने मुझे बुलाया और मुझे यहाँ बोलने का मौका दिया, और सभी आयोजकों को मैं मुबारकबाद भी देता हूँ कि इस सक्सेसफुल प्रोग्राम आगे आने वाले समय में सक्सेसफुल रहे। 2 दिन का कार्यक्रम है और जैसे मुझे जानकारी मिली है कि इस सेशन के बाद आप लोगों ने जो टेक्नोलॉजी डेवलप की हैं या आगे शेयर की हैं उसकी डेमोंस्ट्रेशन होगी, तो मैं बड़ी आई एम वेरी हैप्पी टू विजिट ऑल द स्टॉल्स और द प्लेस वेयर यू हैव डिस्प्लेड योर टेक्नोलॉजीज इन द वे यू आर प्रोपोगेटिंग दिस टेक्नोलॉजीज फॉर द वेलफेयर ऑफ रूरल इंडिया। नमस्कार। Thank you, Dr. Dhiman, for your presidential remarks. Now we are heading towards the conclusion of this inaugural session of this 2 days meet. The formal vote of thanks will be proposed tomorrow, but still I would like to thank our chief guest, Dr. Dhiman, guest of honor, Dr. Parveen Ramdas, organizer of this event, Director NISPR, Professor Ranjana Agarwal, Director NIT Raipur, Dr. A.M. Aravani, Professor Vivek Kumar, National Co-Coordinator, who is present through online mode, Dr. Yogesh Suman, and all our participants who have come from different institutes, from different parts of the country, for coming here. So on the behalf of our director and our staff, I thank you all. Now, we will have tea, but before tea, we will have a group photograph here in this auditorium itself. So I request our photographer, Mr. Pavitra Gain, please arrange for the photograph. सर इसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज सेंटर पे आ जाइए।